The big night is here. Action-packed 2 hours of boxing awaits you with open arms. Thailand ka Khuman Lempak Sports Complex. Big fight night lekar. Oh, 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 main Paramjit Chiravath and I give you a hearty welcome. Kyunki shoorveeron ki ye jang hai. Is raat mein अनेक रंग हैं. वो अक्सर कहते हैं कि सीढ़ियां वो चढ़ते हैं जिन्हें छत पर जाना हो, जिन्हें आसमान छूना है वो उड़ान भरते हैं. आज के दिन 5 नई उड़ाने हम लेकर आए हैं आपके लिए. 5 स्टूपेंडस बाउट्स. वी गोना हैव बॉक्सर्स फ्रॉम इंडिया, थाईलैंड, युगांडा एंड हंगरी हंगेरियंस एज वेल. यू कैन सी द जायंट किलर पिंकी, यू कैन सी द कमबैक मैन. हाउ कैन यू फॉरगेट हिम. एंड द बिग बाउट. सरिता देवी की ओपोनेंट ने कहा है कि मैंने उन्हें रोते हुए देखा है और रुला कर जाऊंगी, मगर सरिता देवी ने कहा है क्राइंग इज नॉट अ साइन ऑफ वीकनेस, इट मींस आई बीन स्ट्रांग फॉर टू लॉन्ग. और मेहमान नवाजी गई तेल लेने, आज के दिन जंग होगी. ब्रिलियंट. This is an action-packed night, ladies and gentlemen. We've packed something beautiful from Imphal for you. What is it? Let's take a look. देश के पूर्वोत्तर में बसा एक खूबसूरत सा प्रदेश मणिपुर. मणि यानी रत्न. देश के इस रत्न की राजधानी इम्फाल. प्राकृतिक सौंदर्य जैव विविधता से भरपूर. न जाने कितने ही खिलाड़ियों ने समूची दुनिया में भारत का परचम लहराया है. कॉम्बैट स्पोर्ट्स यहां की पहचान है. द्रोणाचार्य पुरस्कार से लेकर खेलों की दुनिया में तमाम बड़े पुरस्कार मणिपुर के बॉक्सर्स ने अपनी झोली में समेटे हैं. बॉक्सिंग का शुमार यहां सबसे लोकप्रिय खेलों में है. यू नो वॉट, इफ यू हैव अ वीक हार्ट, अगर कमजोर दिल है तो प्लीज यहां मत आइए, बिकॉज इट इज नॉट अबाउट बींग राइट और रॉन्ग, इट इज अबाउट बींग स्ट्रॉन्ग. एंड वन मैन हु वाज ऑलवेज हैड अ स्ट्रॉन्ग इंटेंट इज राइट नाउ विद मी, ब्रिगेडियर राजा, द मैन बिहाइंड द शो. कंग्रेचुलेशंस ऑन अ ग्रैंड नाइट सर. थैंक यू. आई थिंक हिस्ट्री इज बींग मेड हियर इन इम्फाल टूडे एंड दैट्स थैंक्स टू इम्पैक्ट टीवी, स्पोर्टिंग बॉक्सिंग एंड इन इंडियन बॉक्सिंग काउंसिल. What you're going to witness here is for the future. You're going to see the future Asian champions, world champions, and that's in the form of Sarita Devi, Imphal's own world champion. Wonderful, sir. As they always say in boxing, the battles are not won in the ring, but in the practice arena. So, similar thing goes for organizing a big tournament. What are the challenges you faced on this big journey? Wow. To be frank, India never had professional boxing before. We've been looking at the likes of Mike Tyson, Amir Khan, Manny Pacquiao, Cassius Clay, and all of us, all the boxers in India have been dreaming of it. So it was a big challenge for us to get in professional boxing into India. And I think Imphal has risen up to the challenge. That's where I said Impact TV, Sporty Boxing have joined hands with us to bring this wonderful atmosphere of boxing for the whole country. And you're going to be seeing the champions of tomorrow and today. In addition to Sarita, you've got Pinky Jangra, you've got Som Bahadur Pun, you've got Vipin Kumar, all potential world champions in professional boxing. And as I see it, sir, this is not just a one-off thing. It is a start of many more good, great things to come. Absolutely right. Actually, I've been interacting with officials of the World Boxing Organization, World Boxing Association, the Commonwealth Boxing Council, to whom we're affiliated to. And all of them are absolutely excited and they do want to come out to India. They say that they want to see world title fights here soon. And we're going to make it a reality soon. I'll give you 10 seconds, sir. What will be your sweet message to this beautiful audience of Imphal? Well, this is a nursery of boxing. We would like you to enjoy every moment here and promote boxers amongst you, because Imphal has the bedrock of martial arts. And we look forward to many more world champions from here. Enjoy the evening and take home good memories. Brigadier Raja, for a job very well done, for a great start, all the best. Thank you for joining us. And now, we need to go to a baritone voice. Well, who else but Sanjay Banerjee? Over to you, sir. एक यादगार शाम, एक इतिहास लिखने जा रहा है मणिपुर का खुमान लम्पाक इंडोर स्टेडियम, जहां पर आज आईबीसी फाइट नाइट और यहां पर कई नए प्रो बॉक्सिंग के उभरते हुए सितारे दिखाई देंगे. ये है आज का फाइट कार्ड. मुबारक का मुकाबला होगा भारत के विपिन से, जो कि जबलपुर मध्य प्रदेश के हैं. मनोज खेलेंगे पुणे से,
क्लॉडिया और पिंकी जांगड़ा का मुकाबला होगा। जगन्नाथ भिड़ेंगे सिद्धार्थ से, लेकिन सारी दुनिया की निगाहें जिस मुकाबले पर है वो है भारत की सरिता देवी और सोफिया, हंगरी की सोफिया और भारत की सरिता देवी। इन दोनों के बीच में आपने काफी कुछ सुना होगा, लेकिन पहले आईबीसी फाइट नाइट इंटरकॉन्टिनेंटल कंटेंडर फोर राउंड्स का यह मुकाबला मुबारक से हुआ युगांडा के, और उनके सामने भारत के विपिन कुमार। जहां तक दोनों का सवाल एक दूसरे के साथ निपटने का, यह पहला मुकाबला है। हालांकि 8 प्रो मुकाबले खेले हैं इससे पहले मुबारक ने और 4 जीते हैं उसमें से, जबकि डेब्यू कर रहे हैं विपिन कुमार। यानी कि दबाव विपिन पर होगा, लेकिन अपनी जमीन अपनी धरती सब कुछ संभव है इस मुकाबले के अंदर। और अब चलते हैं रिंग अनाउंसर के पास। Good evening, ladies and gentlemen, boys and girls. Welcome to IBC Fight Night here at Indoor Stadium, Kembalam Park, Imphal. Tonight, we will have 5 messy, action-packed bouts of different weight categories. But first of all, IBC and Sporty Boxing would like to thank the promoter of the event, Impact Media Net and Communication Private Limited. Also, IBC and Sporty Boxing would like to thank the sponsors, the title sponsors, Tata Motors, powered by sponsors, HVS Construction, Imphal, a parallel partner, Shiv Naresh, nutrition partner, Fast and Up, and last but not the least, wardrobe partner, Robert Nauram Studio. So, ladies and gentlemen, are you ready? Are we ready for the fight night? Okay, so, ladies and gentlemen, boys and girls, once again, for the first fight of the evening in men's lightweight category, please welcome in the red corner from Kampala, Uganda, weighing 135 pounds or 60 kg, height 167 centimeters and reach 170 centimeters. He has a professional boxing record of fights with 8 wins, 4 losses and 4 knockouts. So, can we hear for Mubarak Seguya? Warning. Warning.
Warning, low battery. And his opponent for the fight from India, in the blue corner, from Jabalpur, Madhya Pradesh, weighing 135 pounds or 60 kg, height 168 centimeters and reach 170 centimeters. He was the junior world amateur champion in 2007 and national games gold medalist in 2015. Making his professional boxing debut. Put your hands together for Bipin Kumar. Winning city of Philadelphia, the former heavyweight champion of the world, the Italian stallion, Rocky Balboa. Let's hear it again for both the boxers and the fight officials for the first fight. Referee in the ring, Arjun Bhuyan from Rourkela, Odisha. Judge 1, Ajay Salvi from Pune, India. Judge 2, Rahul Sharma from India. And Judge 3, Ferda Padmakar from Pune. This thing needs to be changed. I think we shall have to change that. Round one. Oman Lampa Indoor Stadium Imphal. आज मेजबानी कर रहा है इस पहले मुकाबले की मैं हूं संजय बैनर्जी और मेरे साथ मौजूद हैं बेहतरीन कमेंटेटर आवाज की दुनिया के बादशाह पद्मजीत सहरावत. वेलकम परम. बहुत शुक्रिया. ओ शानदार हुक. ओ विपिन ओपन गार्ड से दादा वहां पर कर ले और ये नुकसानदेह हो सकता है. ओ लोअर इन टू द बॉडी. बहुत ही अच्छा लेफ्ट का इस्तेमाल. अपरकट का प्रयास था यहां पर लेकिन उतनी ही खूबसूरती के साथ. पंचस अच्छे खासे लग रहे हैं मुबारक सेगुया के. मुबारक सेगुया की बॉडी लैंग्वेज बिल्कुल अलग है. पैडी बिल्कुल अलग है दादा. मगर मैं तो विपिन से मेरी नजरें हटी नहीं रही हैं. ओ ये बहुत अच्छी स्ट्रेटजी. बिल्कुल कोने में धकेला और उसके बाद लगातार कॉम्बिनेशन की प्रस्तुति दोनों ही बॉक्सर्स द्वारा. यानी कि करो या मरो की स्थिति पहले ही 60 सेकंड में. बिल्कुल विपिन थोड़ा सा बैकफुट पर दिखाई दे रहे हैं. मुबारक सेगुया रिंग में एंट्री करने से लेकर अब तक उनकी बॉडी लैंग्वेज बिल्कुल सॉलिड. काफी प्रेशर बनाते हुए विपिन पर. बिल्कुल और लगातार एक चीज तय है दादा. चार राउंड होने हैं तीन तीन के मिनट के और यहाँ पर आखिरी तीन मिनट का जो राउंड होगा तब तक एनर्जी किसके पास ज्यादा बची होगी. अच्छा, वो अहम होगा. बेहतरीन अपरकट अभी था यहाँ विपिन का और ये पहला शानदार अपरकट
तीन मिनट का ये राउंड है, तकरीबन डेढ़ मिनट का वक्त बाकी इस पहले राउंड में। ओहो, बॉब एंड बीम का इस्तेमाल विपिन जैसे ही प्रहार करते हैं, इम्फाल की क्राउड, इम्फाल की ऑडियंस बिल्कुल उनके सपोर्ट में उछल पड़ती है। अच्छा डिफेंसिव अप्रोच विपिन का। जहां तक मुबारक का सवाल है, ज्यादातर मैचेस उन्होंने नॉकआउट से जीते हैं, ये पहला डेब्यू कर रहे हैं विपिन, जबकि 8 मैचेस खेल चुके हैं प्रो बॉक्सिंग में अब तक। बिल्कुल, जिस तरीके की उनकी एंट्री थी, मुझे तो उन्होंने वहीं मंत्रमुग्ध कर दिया था। मगर विपिन, ओ सॉफ्ट स्पोकन ऑफ द कोर्ट मगर केपेबल ऑफ ग्रेट कार्नेज ऑन इट। अच्छा बॉब एंड वीव का इस्तेमाल और शरीर के पीछे प्रहार कर रहे हैं वहां पर मुबारक, और वो ठीक नहीं, वो अंक नहीं मिलेंगे, अंक जा सकते हैं। बिल्कुल यहां पर क्लिंच कर दिया था और अब बिल्कुल एक मिनट से भी कम वक्त बाकी है, लगातार पंचेस लगाने की कोशिश, लेकिन अच्छा डिफेंसिव अप्रोच यहां पर विपिन कुमार का, बहुत ज्यादा अपॉर्चुनिटी नहीं दे रहे। और जी हाँ बिल्कुल, देख लगातार देखा गया एक ही, ओ विपिन खतरनाक हो सकता है, जोरदार लेफ्ट दिया था, लेफ्ट हुक स्ट्रेट इनटू द फेस। पहला राउंड है आज से शुरू हुई है और ये आईबीसी फाइट नाइट इम्फाल की राजधानी इम्फाल में समय चलते हुए। ओ विपिन आखिरी 30 सेकंड में क्या वहां पर हाई गार्ड का इस्तेमाल करेंगे या नहीं, अभी तक देखिए बिल्कुल लो गार्ड, निमंत्रण न्योता बिल्कुल, सिर्फ इसलिए कि आप पंचेस के लिए आइए, और उन्हें पता है काफी अटैकिंग है मुबारक से गुया, 9, 8, 7 और अब बमुश्किल 5 सेकंड बाकी हैं इस पहले राउंड में, 4 राउंड्स का यह मुकाबला होगा, बराबरी का मुकाबला रहा यह पहले राउंड में निश्चित तौर पर, और बहुत ही बढ़िया 3 मिनट संजय पता ही नहीं चला कैसे निकल गए, दैट इज द मैजिक ऑफ बॉक्सिंग। पेशेवर बॉक्सिंग, प्रोफेशनल बॉक्सिंग अपने नए कलेवर और नए तेवर में इस समय हिंदुस्तान की धरती पर अपना जाल बिछाता हुआ, लेकिन अभी एक छोटा सा ब्रेक। वेलकम बैक, कुमान लंपक स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स से ये पहला मुकाबला आज के दिन, 5 बाउट्स होने वाली हैं। पहले राउंड में क्या स्कोर था, और लगातार देखिए मुबारक की कोशिश विपिन को, मगर विपिन का जबरदस्त प्रहार, क्लिंच की कोशिश, क्योंकि वो प्रहार रोकना चाहते हैं। प्रो बॉक्सिंग की शुरुआत कर रहे हैं यहाँ पर विपिन, मध्य प्रदेश में जबलपुर के रहने वाले हैं, और जबलपुर से आप भी हैं। बिल्कुल, और इसीलिए मैं 2-3 बार जबलपुर बोल चुका हूँ अब तक पहली। मगर फिलहाल दादा जो फ्लेवर है, जो बॉक्सिंग नाइट का इम्फाल में जो फ्लेवर नजर आ रहा है, ओहो हो माशाल्लाह सुभान अल्लाह, बाहर 5,000 लोग खड़े हैं, अंदर बिल्कुल खचाखच भरा हुआ है, और टिकट्स तो 10 दिन पहले ही बंद बिक गई थी। बिल्कुल, एयरपोर्ट से निकलते ही आपको तमाम जगह बड़े बड़े होर्डिंग्स पोस्टर्स दिखाई देंगे, और बिल्कुल साफ है कि किस तरह से एक्सेप्ट कर रहा है। ओह विपिन, लगातार एक चीज की दाद देनी पड़ेगी कि ओपन गार्ड से खेल रहे हैं, बिल्कुल खुला निमंत्रण न्योता की, आइए अटेम्प्ट कीजिए, और बॉब एंड वीव बड़ा अच्छा है दादा। बिल्कुल, यहां पर राइट हुक लगाने की कोशिश जरूर की थी मुबारक सेगुया ने, लेकिन बहुत कॉन्फिडेंस के साथ नहीं। विपिन अगर बहुत अटैकिंग नहीं है तो उनका डिफेंस बेहतर दिखाई दे रहा है, और क्लिंच तब करता है बॉक्सर जब सामने से ओपोनेंट की रीच को खत्म कर देने की कोशिश हो, ये कोशिश तब होती है जब आप थोड़ा समय चाहते हैं अपने लिए, और ये ठीक स्ट्रेटजी। और अब अचानक यहां पर तेजी दिखाई देते हुए ये एक बार फिर क्लिंच होता हुआ, एक दूसरे से बिल्कुल सटते हुए, बैक में मारने की इजाजत नहीं है। बिल्कुल नहीं, आपको पॉइंट्स लिए जा सकते हैं, आपको कॉशन दिया जा सकता है, और अंत में बॉर्डिंग, ओ बैक ऑफ द हेड अगेन, लगातार मुबारक वही कर रहे हैं, देखिए एक बार फिर, कोई जर्सी नहीं, कोई हेड गियर नहीं, प्रोफेशनल बॉक्सिंग अपने बिल्कुल नए अंदाज में हिंदुस्तान में, भारत की धरती पर, यहां पर ये पहली आईबीसी फाइट नाइट। जी हाँ,
दम है, खम है, तो आपका जलवा देखने वाले हम हैं। और ब्रिलियंट ये दूसरा राउंड, और मानो भी चंद सेकंड पहले ही शुरू हुआ था। इस तरीके की स्फूर्ति, एनर्जी, एक्साइटमेंट, दोनों ही बड़े निम्बल फुटेज, दोनों बॉक्सर्स लगातार डिफेंस में आते हुए वेपन, और इसका खबियाजा उन्हें कई बार चुकाना पड़ रहा है। वो बार बार क्लिंच पोजीशन पर आ रहे हैं ताकि सेगुया उन पर प्रहार न कर सके। और दादा ये सिर्फ जोश का खेल नहीं है, इसमें आपको एक चेस प्लेयर की तरह सोचना भी पड़ता है, प्लानिंग करनी पड़ती है कि आखिरी 33 मिनट का जो राउंड होगा, चौथा राउंड, तब किस में ज्यादा एनर्जी बची होगी। लोगार्ड एक बार फिर अपने आप को बचाते हुए सिर्फ डिफेंस पर यहां से अपरकट करने की कोशिश की थी। लेफ्ट हुक, राइट हुक, विपिन की बॉडी लैंग्वेज पॉजिटिव नजर नहीं आ रहे, मुझे वो थके हुए नजर आ रहे हैं। और अगर इसी राउंड में वो देखिए, वो फिलहाल टाइम किल करना चाह रहे हैं, क्लिंच नहीं छोड़ रहे, बहुत जल्दी इंटरवीन किया, बिल्कुल ठीक। आखिरी 10 सेकंड दूसरे राउंड के, इसके बाद दो राउंड और। मुबारक से गुया छाए हुए हैं इस दूसरे राउंड में भी, और एक बेहतरीन दूसरा राउंड। मुबारक सेगुया की बढ़त कायम। एक ब्रेक। वेलकम बैक, और कुमान लैंपक स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स इम्फाल से मैं पद्मजी शराव संजय बनर्जी के साथ इस पहले मुकाबले में। आज तीसरा राउंड ये खेला जा रहा है, विपिन कुमार भारत के और मुबारक सेसगुया जो कि युगांडा के हैं। और तीसरा राउंड, पहले दो राउंड बहुत ही रोमांचक। एक बार फिर जो संजय, जो मुझे परेशानी का सबब नजर आ रहा है वो है बॉडी लैंग्वेज विपिन की। बिल्कुल, शुरू से आखिर तक उनकी बॉडी लैंग्वेज में वो कॉन्फिडेंस दिखाई नहीं दिया। प्रो बॉक्सिंग की शुरुआत कर रहे हैं, उन्हें पता है कि सेगुया पहले से खेलते आ रहे हैं प्रो बॉक्सिंग, 8 में से 4 नॉकआउट मारे हैं सेगुया ने। और जी हां, जिस तरीके का बॉडी लैंग्वेज दिखाया था, अपनी एंट्री बड़ी धमाकेदार दिखाई थी। और लगातार विपिन को अब ये कोशिश करनी होगी कि वो रिंग में ना जाएं, बल्कि धकेले अपने अपोनेंट को कोने में। उन्होंने एक बार भी उनके अपोनेंट को डिफेंसिव होने पर मजबूर नहीं किया। ओ, बहुत अच्छा राइट, स्ट्रेट इनटू द फेस, विपिन नीचे। ये बड़ा मोमेंट इस मैच का। ओ, मगर वापस गिरते हैं शहसवार ही मैदान जंग में। वो तिफल क्या गिरे जो घुटनों के बल चले, वो वापस खड़े हो गए। बिल्कुल, सिर्फ खड़े होने से नहीं होगा पैडी, वापस लौटना पड़ेगा। और यहां पर दिखाई दे रहा है कि विपिन अब मानसिक तौर से कहीं ना कहीं कमजोर महसूस कर रहे हैं, थकान महसूस कर रहे हैं। ओह, और अब अगले 30 सेकंड में हो सकता है बाउट खत्म होगी कि नहीं। लगातार प्रहार, राइट लेफ्ट क्लिंच, विपिन फिर नीचे। क्या यहां पर अब गिनती शुरू होगी? काफी आक्रामक मुबारक सेगुया, 50% नॉकआउट का परसेंटेज है। ये बताता है कि इस तरह का परसेंटेज बहुत कम प्रो बॉक्सर्स का है, 7%, 9%, 10% होता है, बट इनका 50% है। और मेरे ख्याल से करो या मरो की स्थिति, विपिन को एक ऐसा प्रहार करना होगा, क्योंकि अगर ये बाउट टाइम निकाल देती है पूरे 4 राउंड, तो निश्चित तौर पर आप समझ सकते हैं विजेता कौन होगा। करो या मरो की स्थिति बॉडी लैंग्वेज विपिन के फेवर में नहीं जाती हुई। स्टैमिना थोड़ा सा कमजोर दिखता हुआ विपिन का। प्रो बॉक्सिंग की शुरुआत हो रही है, और पहले ही मुकाबले में युगांडा के मुबारक सेगुया सामने हैं। 2012 में प्रो डेब्यू किया था। एक बार फिर पैडी, मुझे तो बहुत ज्यादा उम्मीद है विपिन से दिखती नहीं, उन्हें चमत्कार करना होगा। और फिलहाल आई थिंक दादा, उनकी जो ग्रिट, डिटर्मिनेशन, फाइट बैक क्वालिटीज हैं, उसी के बल पर वो चौथी बार वापस खड़े हुए हैं। अब देखना यह है कि कितनी देर तक और सर्वाइव कर पाएंगे, क्या उनमें वो आखिरी पंच मौजूद है। मगर फिलहाल पंच, राइट जैब, राइट लेफ्ट हुक, स्ट्रेट पंच, सिर्फ सेगुया मार रहे हैं।
और सिर्फ क्लिंच करने का एक और प्रयास यहां विपिन का, पूरी तरह से थके दिखाई दे रहे हैं, हुक लगाना चाह रहे हैं लेकिन उनकी बॉडी लैंग्वेज बता रही है कि मुबारक से गुया, अच्छा खासा दबदबा इस राउंड में। बिल्कुल दबदबा न सिर्फ इस राउंड में बल्कि पहला राउंड जब शुरू हुआ था तभी से लेकर अभी तक युगांडा के 30 वर्षीय मुबारक निश्चित तौर पर यहां पर प्रभावी हमला करते हुए, और वेपन सरवाइव कर रहे हैं, यहां पर पूरे डिफेंसिव होने पर मजबूर कर दिया, एक बार फिर उन्हें कोने में धकेला बॉब एंड वीप की कोशिश, मगर हर मूवमेंट यहां पर धीमी होती जा रही है। दिस इज ऑल अबाउट मोर देन द फिजिकल, अबाउट द मेंटल स्ट्रेंथ एट द मोमेंट। बिल्कुल, और लगातार प्रेशर में विपिन अब तकरीबन आत्मसमर्पण की मुद्रा में, लगातार पंचेस, लगातार प्रहार करते जा रहे हैं सेगुया, कोई वापसी का संकेत दिखाई नहीं दे रहा है विपिन के अंदर। क्या इस बाउट को रोका जाएगा, मगर विपिन ये बाउट समाप्त। विपिन बहुत देर से इस राउंड के खत्म होने का इंतजार कर रहे थे, ब्रिलियंट कॉम्बिनेशन वहां पर, चौथे राउंड के लिए वापस लौटिए। वेलकम बैक, और निश्चित तौर पर फाइट नाइट इम्फाल से लाइव आपके लिए आ रही हैं, आईबीसी बॉक्सिंग फाइट नाइट। मुबारक ने तीन राउंड में निश्चित तौर पर प्रभावी हमला किया है, डिफेंसिव अप्रोच लेने पर मजबूर किया विपिन को, मगर विपिन की मेंटल स्ट्रेंथ की मैं दाद देना चाहूंगा, जिस तरीके से अब तक वो इस मुकाबले में सर्वाइव कर रहे हैं, क्या रंग लेकर आएगा चौथा राउंड। मैं उपाध्याय, मेरे साथ संजय बैनर्जी। बिल्कुल, मेंटल स्ट्रेंथ नो डाउट बड़ी जबरदस्त है, लेकिन सब कुछ इस बात पर निर्भर करता है कि उस स्ट्रेंथ को वो यूज कैसे करते हैं। क्या वो चौथे राउंड में सिर्फ खड़े होने के लिए मुकाबला कर रहे हैं, या वो इस राउंड में वापसी के लिए मुकाबला कर रहे हैं, ये देखना दिलचस्प होगा। और दादा, अगर ये पॉइंट्स पर गया तो निश्चित तौर पर मुबारक ने बहुत बड़ा फासला क्रिएट किया होगा, क्योंकि उन्होंने लगातार न सिर्फ लेफ्ट हुक राइट हुक, देखिए इसका मैं जिक्र कर रहा था, लगातार बॉब एंड वीप जब कर भी रहे हैं विपिन तो इतने थक चुके हैं कि वो स्लो मूवमेंट्स हो रही है। बिल्कुल, वो हाथों की जो गति है, जो स्पीड है, लंबे समय के बाद ये उठता हुआ शोर, एक बढ़िया हुक लगाया था। विपिन इस मुकाबले को कैसे जीत सकते हैं, सिर्फ नॉकआउट करके, यानी कि एक ऐसा प्रहार जो कि बिल्कुल नॉकआउट में ले जाए, क्योंकि अगर ये पॉइंट्स पर गया तो नौबत आपके हक में नहीं। बिल्कुल, मैच्योर बॉक्सिंग में आपने पसीने की बूंदें देखी होंगी, लेकिन यहां खून भी दिखाई देता है। विपिन को चोट लगी है इस समय, क्या वो इस बार उठ पाएंगे, ये चौथा और आखिरी राउंड है। पॉइंट्स का मामला अगर पैडी देखा जाए तो एक तरफा दिखाई देता है, और अगर ब्लड हल्का सा निकला है दादा तो निश्चित तौर पर यहां पर वो एक ऐसा मेडिकल टाइम आउट है जो उन्हें मिलेगा, जिसकी उन्हें जरूरत भी है। और क्या यह मुकाबला दे दिया गया है, ओ नहीं, मगर ये इनके में इनकी बॉडी लैंग्वेज, ओ ये एंटरटेनर है, ये सिर्फ बॉक्सर नहीं है, ये सिर्फ जीतने नहीं आए हैं, ये अपने ओपोनेंट को हराने आए हैं। पैडी, इस तरह की बॉडी लैंग्वेज से मुकाबले जीते जाते हैं, आपने देखा होगा जिस समय वो एंट्री ले रहे थे रिंग में, क्या गजब का अंदाज था, पता नहीं अपने युगांडा का कौन सा डांस कर रहे थे, लेकिन गजब का कॉन्फिडेंस, और वही बॉडी लैंग्वेज विपिन की एकदम अलग। जी बिल्कुल, और वो इसलिए क्योंकि बेटर बॉक्सिंग दिखाई है युगांडा के मुबारक सेगुया ने, उनके क्लिंच करने की जरूरत ही नहीं पड़ी सेगुया को, क्योंकि वो प्रहार करते हैं राइट हुक लेफ्ट हुक अपर कट जैब सब कुछ परफेक्ट, कॉम्बिनेशन की तारीफ करें सराहना करनी पड़ेगी। 5 साल से प्रोफेशनल बॉक्सिंग में है मुबारक सेगुया, 30 वर्ष उनकी उम्र है,
और जैसा कि हमने पहले भी बताया कि 8 मैचेस उन्होंने जीते हैं अब तक और उसमें से 4 नॉकआउट किए हैं। क्लिंच का जिक्र किया पदम ने, ज्यादातर क्लिंच विपिन ने किए हैं क्योंकि डिफेंसिव वो दिखाई दिए हैं। पहला राउंड फिर भी ठीक था लेकिन तीसरे राउंड में मुकाबला एक तरफा दिखाई देने लगा। जी बिल्कुल, और जिसका हमने शुरू में भी जिक्र किया था, पहले 30 सेकंड एक मिनट में आप कैसा खेलते हैं बिल्कुल निर्भर नहीं करता, क्योंकि 4 राउंड्स 3-3 मिनट के, और जो चौथे राउंड में अक्सर ऐसे मैचेस का फासला हुआ करता है। तो विपिन मेरे ख्याल से टैक्टिकली कहीं ना कहीं वीक जरूर पड़ गए, उन्होंने अच्छी कैलकुलेट नहीं की अपनी बाउट। बिल्कुल पैडी, मुझे लगता है न सिर्फ टैक्टिकली बल्कि मेंटली भी उन्हें शायद उस तरह का स्ट्रॉन्ग जज्बा उनके अंदर नहीं था। हो सकता है कि पहला वो डेब्यू कर रहे हैं प्रो बॉक्सिंग में, उसका भी एक प्रेशर हो सकता है। ये भी एक कैरेट वर्ल्ड चैंपियन रह चुके हैं। और अब चलते हैं विक्ट्री अनाउंसमेंट के लिए। Sir, the winner of the first bout, is Mubarak Seguya. मगर निश्चित तौर पर जीत मुबारक के नाम डिजर्व करते थे। मुबारक ने इस मुकाबले को जीत लिया। विपिन सेकंड राउंड तक अच्छा खेले लेकिन थर्ड राउंड में थोड़ा सा बैकफुट पर दिखाई दिए, थोड़ा सा अंडर प्रेशर दिखाई दिए और इसका खमियाजा उन्हें चुकाना पड़ा। मुबारक सेगुया, आईबीसी फाइट नाइट की पहली फाइट जीती है मुबारक सेगुया ने। क्या गजब का अंदाज, किस तरह से अपने कॉन्फिडेंस को बढ़ाते हैं, किस तरह से एंटरटेन करते हैं, यह है मुबारक सेगुया की खूबी और यह है प्रोफेशनल बॉक्सिंग। आईबीसी फाइट नाइट का यह पहला मुकाबला और अब देखते हैं उस मुकाबले के बेहतरीन क्षण। विपिन देखिए किस तरह से लगातार दबाव बनाते गए सेगुया। मुबारक सेगुया ने ये मुकाबला जीत लिया बेहतरीन तरीके से और उन्होंने बताया कि एक प्रो बॉक्सर के अंदर जिन खूबियों की जरूरत है पूरी तरह से उनके अंदर, कहीं ना कहीं थोड़ा सा परेशान दिखे दूसरे राउंड के बाद विपिन, और कम से कम 3-4 बार ऐसा हुआ कि वो रिंग पर गिरे। ज्यादातर क्लिंचेस करने पर जोर दिया विपिन ने, डिफेंसिव अप्रोच शुरू से आखिर तक, और यही वजह थी कि मुबारक सेगुया ने बहुत खूबसूरती के साथ इस मुकाबले को जीत लिया। और अब सीधे चलते हैं अपने साथी पदमजीत सहरावत के पास एक बेहतरीन इंटरव्यू के लिए मुबारक सेगुया का। ओह, वी हैव द विनर विद अस। मुबारक, कांग्रेचुलेशंस। Can you do what you did in the start? You did something like this when you entered? Today, the man you took you to retire. I'm come back to die. Me, I'm a general censor. The name, the ring. This man don't good to me. Okay, we have the coach here who will translate what he was saying. First of all, congratulations. What did Mubarak say when I asked him the question? He says he was meaning what he said. Yeah. He's a general. He's called General Sensor. He can do anything, whatever he decides. Yeah. And even if you put him back, he will do the same. Oh, so you mean whenever you come to the
to the ring. Your motto is just to kill your opponent? I want to kill you. Me, I'm calling General Sensa. Don't Alright, what he was saying is that I rarely go for the kill when I go there. Thank you. All the best. You entertained all of us. Well done. And over to Dada for the commentary. Thank you, Padamjeet. Mubarak ko Mubarak. And this is ugly bout, which is Manop Sithitham, which is Thailand. And they are with them. भारत के कमबैक मैन सोम बहादुर पुन, लेकिन उससे पहले एक छोटा सा ब्रेक. Mubaraka Seguyana. स्वागत है एक बार फिर आपका. ये दूसरा मुकाबला है आईबीसी फाइट नाइट का और ये फोर राउंड्स का होगा. मनोप सिथियम जो के थाईलैंड के हैं, सिर्फ 21 वर्ष उम्र है उनकी, और उनके सामने सोम बहादुर पुन कमबैक मैन 34 इयर्स ओल्ड और मेरे साथ पदमजीत सहरावत. जी हां, द कमबैक किंग. वॉच आउट फॉर हिज स्वैग एंड स्विंग. ही हैज द पंचेस एंड हिज फीट हैव अ स्प्रिंग. और उनके ओपोनेंट, जब ये कहते हैं प्रहार तो इनके सामने आना है सिन. गेट सेट टू वेलकम द बेबी फेस्ड असैसिन. बिल्कुल, ही इज बेबी फेस्ड, लेकिन ही इज नॉट रियली बेबी फेस्ड. और अब चलते हैं सीधे रिंग अनाउंसर के पास. नाउ लेडीज एंड जेंटलमैन, फॉर द सेकेंड फाइट ऑफ द इवनिंग इन लाइट हेवीवेट कैटेगरी, please welcome in the red corner from Bangkok, Thailand, weighing 175 pounds or 79 kgs, height 173 centimeters and reach 172 centimeters. He has an amateur boxing record of over 75 fights with 50 wins and a professional boxing record of 3 fights and no wins. Can we hear for Manop Sithiam? Low battery. The challenger of the fight from India, in the blue corner from Shillong, Meghalaya,
weighing 175 pounds or 79 kgs, height 176 centimeters and reach 175 centimeters. He was a Commonwealth Games silver medalist and Manchester in 2002. And also Commonwealth champion in 2005, seven-time champion from the services, and now making his professional boxing debut. Can we hear for Sam Bahadur Poon? Let's hear it again for Manop and Sam Bahadur Poon. The fight officials. Swagat hai ek baar fir aapka. In the ring, Vijay Tirki from Delhi, India. Judge number one, Bibi Thapa from Pune, India. Judge number two, Ajay Salvi from Pune, India. Judge number three, Fahd Parmarkar from Pune, India. Lamb Park Sports Complex se dusra muqabla aaj ke din ka IBC boxing fight night mein Sanjay Banerjee ke sath mein Padamji Sharawat ek baar phir se aap sab ka hardik istiqbal karta hu dada taiyar ho jaiye ek aur dhamakedar bout ke liye Sam Bahadur Poon comeback man services ke hain army man hai lagatar prahar karenge bilkul aggression unki fitrat mein hai lekin samne Thailand ke jo boxer hain sirf 21 varsh unki umr hai पुन की उम्र 34 इयर्स है ये बताता है कि दोनों में कितना डिफरेंस है यूथ नोज नो फियर मगर एक्सपीरियंस एक बहुत बड़ी बात होती है दादा उम्र उतनी होती है जैसा कहते हैं कि जितना का आप सोचते हैं मगर सबसे बड़ा जो फैक्टर यहां पे होने वाला है मैं देखने वाला हूं कि क्या ये बाउट ये चौथे राउंड में बाउट जाएगी और जाएगी तो क्या स्टेमिना 34 वर्ष की उम्र में है पुन के पास या नहीं बिल्कुल ये बहुत ही बढ़िया पंच लगा था सीधे स्ट्रेट शिलोंग मेघालय के रहने वाले हैं सर्विसेज के सोम बहादुर पुन हालांकि काठमांडू में जन्मे लेकिन लगातार बॉक्सिंग की दुनिया में भारत का पूरी दुनिया में परचम इन्होंने लहराया कॉमनवेल्थ चैंपियनशिप 2005 गोल्ड कॉमनवेल्थ गेम्स 2002 सिल्वर मेडलिस्ट आठ बार नेशनल चैंपियन दादा आठ बार नेशनल चैंपियन और वो नेशनल चैंपियन आज प्रोफेशनल सर्किट में अपना डेब्यू कर रहा है एक बड़ा डेब्यू जहां तक पुन का सवाल है और पहला राउंड देखिए कोई बहुत ज्यादा अग्रेशन नहीं सिर्फ एक दूसरे को भांपने की कोशिश बिल्कुल सही रणनीति और पुन का एक एटीट्यूड ये रहा है कि बिल्कुल देखिए हाई गार्ड एक तो और दूसरा अपना लेफ्ट से जब कोशिश करते हैं तो अपने ओपोनेंट को दूरी पर रखते हैं और फोर्स कर दिया है अब तक कोई भी जवाबी हमला हमें उनके ओपोनेंट यानी कि सिथायम से देखने में नहीं मिला शायद इंतजार कर रहे हो वक्त का क्योंकि किसी भी समय उनमें ये क्षमता है हालांकि तीन प्रो बाउट्स खेली इससे पहले और एक में भी जीत नहीं मिली यानी कि पहली जीत की तलाश है यहां पर मानव सिथियम को अक्सर कहते हैं थर्ड टाइम लकी तीन बार अनलकी रहे हैं क्या फोर्थ टाइम लकी होंगे ये देखिए पहली बार थोड़ा सा एक
पंच था। मुझे लगा बहुत ज्यादा समय ले रहे हैं दोनों बॉक्सर एक दूसरे को जज करने में, हो सकता है कि अभी अपने आप को थकावट से बचाने की कोशिश करते हुए। जी बिल्कुल, हौसला, जज्बात, विश्वास, जवाब, प्रहार, रिदम, टाइमिंग, बूम, ओ ये आया। मगर बॉब एंड बीट देखिए, एक्सपीरियंस यहां पर काम में आता हुआ पुन का। फुटवर्क देखिए, मुश्किल से एक या दो स्टेप लेकर के लगातार प्रहार कर रहे हैं, पूरी तरह से मानव सिद्धियम को बैकवर्ड पर डाल दिया है। ऐसा लग रहा है जैसे पंचिंग बैग को पंच कर रहे हो पुन वहां पर, जैसे प्रैक्टिस सेशन जा रहा हो। बिल्कुल, कोई मुकाबला कम से कम पहले राउंड में दिखाई नहीं दिया, अपनी जगह पर खड़े होकर के फुटवर्क देखिए, बमुश्किल एक कदम आगे पीछे करते हैं और क्या प्रहार। एक बार होता है ये, पिछले 8 साल से कोचिंग कर रहे हैं पुन, तो ऐसा लग रहा है कोचिंग लेसंस वहां पर दे रहे हो। कितना बड़ा फर्क पड़ता है जब आप कोच करें और उसके बाद मैदान पर आए, क्योंकि आपको पता है कि अपोनेंट को किस तरह से मारना है। पहला राउंड खत्म होने को बमुश्किल 2 सेकंड का वक्त बाकी। और ले लीजिए, जैसे कहते हैं हाथ कंगन को आरसी, क्या ये पहला राउंड इस बड़ी नाइट IBC फाइट नाइट का दूसरा मुकाबला, पहला राउंड खत्म होता हुआ और निश्चित तौर पर पुन के फेवर में जाना। छोटा सा ब्रेक, जल्दी लौटेंगे। IBC बॉक्सिंग फाइट नाइट में आपका एक बार फिर स्वागत है। ये मुकाबला 4 राउंड्स का होने वाला है, 1 राउंड हम देख चुके हैं और लगातार जवाबी हमला वहां पर। पुन तेजी पकड़ ली है शुरुआत में ही 2 राउंड के। पुन ने तकरीबन धुन दिया है इस समय मानव सिथियम को, कोई मौका नहीं सिथियम के पास। लोगार्ड और बिल्कुल, और देखिए जब आप इतने डिफेंसिव होते हैं तो नेगेटिव मार्किंग आपके लिए जाती है। ऑन द मैच, पुन क्या धुन, जबरदस्त प्रदर्शन सोम बहादुर पुन का, क्या दमखम 34 वर्ष के इस बॉक्सर में, और इस बार सीधे अपर कट जा करके लगा तकरीबन छाती की ऊंचाई के आसपास। कोई मासी यहां पर नहीं, ऑल आउट नॉकआउट जाएगा पुन के फेवर में। क्या बात, सिर्फ 4.5 मिनट के भीतर उन्होंने नॉकआउट कर दिया मानव सिथियम को, जो कि खुद एक प्रो बॉक्सर हैं, उनका 4th बाउट था और 4 में 4 उन्हें हार मिली है। तारीफ करनी होगी सोम बहादुर पुन की, अपना तजुर्बा पूरी तरह से उन्होंने दिखाया इस मुकाबले में। एक्सपीरियंस, अनुशासन, डिसिप्लिन, कैलकुलेशन, पहले राउंड में बिल्कुल डिसिप्लिन, दूसरे राउंड में आते ही नॉकआउट पंच। बहुत कुछ सीखने को है सोम बहादुर पुन के इस राउंड से। विपिन ने आप देखा होगा लगातार लोअर गार्ड वो लिए रहे, जबकि इनका हाई गार्ड था, मौका नहीं दिया उन्होंने। पहले राउंड में बहुत आराम से खेले और दूसरे राउंड में ही नॉकआउट कर दिया। क्या बात, IBC बॉक्सिंग फाइट नाइट में पहला नॉकआउट। पिछला मुकाबला काफी नजदीकी रहा, मुकाबला जीता मुबारक ने, और ये मुकाबला 34 वर्षीय भारतीय 2002 सिल्वर मेडलिस्ट कॉमनवेल्थ गेम्स, कॉमनवेल्थ चैंपियनशिप 2005 में गोल्ड मेडलिस्ट, 8 बार नेशनल चैंपियन सोम बहादुर पुन ने यह मुकाबला नॉकआउट की बदौलत। लुत्फ, क्या नजारा और क्या सपोर्ट मिला है सोम बहादुर पुन को। नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट मेघालय शिलोंग से रहने वाले हैं, भारतीय सेना में लंबे समय से, 8 बार के नेशनल चैंपियन, पिछले कुछ समय से लगातार प्रशिक्षण दे रहे हैं और आज उन्होंने ये साबित किया कि उनके अंदर अभी अच्छी खासी बॉक्सिंग बाकी है, बहुत ज्यादा बाकी है। मुझे लगता है पूरे दिन बॉक्सिंग कर सकते, इतने फिट नजर आ रहे थे मुझे, मगर निश्चित तौर पर वो जो एक नॉकआउट पंच उन्होंने किया है, कैलकुलेटेड मूव,
और उन्हें मालूम था कब मुझे वो नॉकआउट पंच डिलीवर करना है। बहुत ही बढ़िया मुकाबला सोम बहादुर पुन, और अब सीधे चलते हैं उन्हें विजेता घोषित करने के लिए। द विनर ऑफ द फाइट नंबर टू ऑफ द इवनिंग इज इन द ब्लू कॉर्नर सोम बहादुर पुन। मुकाबला देखने को मिला सोम बहादुर पुन की तारीफ करनी होगी, कितनी खूबसूरती के साथ उन्होंने ये मुकाबला खेला। हाइलाइट्स पर एक नजर दौड़ा लेते हैं। मानव सिथियम थाईलैंड का ये बॉक्सर अपनी चौथी प्रो बॉक्सिंग के लिए, चौथी प्रो बॉक्सिंग बाउट थी, लेकिन शुरू में देखिए कोई बहुत ज्यादा आक्रामक नहीं, फुटवर्क इतना गजब का सोम बहादुर पुन का, अपनी जगह पर खड़े होकर तकरीबन उन्होंने प्रहार किए। पहले राउंड में जरूर थोड़ा सा बख्शा, लेकिन दूसरे राउंड में तो कहानी ही पलट दी, जबरदस्त नॉकआउट किया। सोम बहादुर पुन की तारीफ करनी होगी, लंबे समय से वो बाहर थे, लेकिन गजब का प्रदर्शन, यादगार प्रदर्शन सोम बहादुर पुन का। और अब चलते हैं पदमजीत सहरावत के पास। आईबीसी बॉक्सिंग नाइट पहला नॉकआउट भारत के चैंपियन सोम बहादुर पुन, ब्रेकफास्ट में क्या खाया था? दो अंडा, कॉर्नफ्लेक्स, सम बाजीपुरी। सोम, 8 साल कोचिंग कर रहे थे आप, वो जज्बा कहाँ से आया कि मुझे वापस रिंग में आना है और एक नॉकआउट दर्ज करना है? फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक्स माय मुरली सर, जो उन्होंने काफ़ी मुझे पहले से, मैं मेरा सपना था कि एक एमेचर के बाद एक प्रोफेशनल बॉक्सिंग खेलने के लिए मेरे को बहुत ख्वाहिश था, और मुरली साहब ने काफ़ी फोर्स करके, हम लोग को काफ़ी वो करके कुछ प्रोटेशन देखा मेरे ऊपर, में काफ़ी मेरे फोर्स किया था। उसके बाद फिर आर्मी ने अभी हम लोग को छूट दे दिया है, तो मेरे बहुत खुशी है, और मैं अपने फैमिली को भी डेट करना चाहता हूँ, काफ़ी सपोर्ट की ग्रांड। आर्मी ने तो आपको छूट दी, मगर आपने अपने ओपोनेंट को कोई छूट नहीं दी, कोई मर्सी लेकर नहीं आया, आपको मालूम था वो थाई एमेच्योर चैंपियन है, आप सोच कर आए थे कि दूसरे राउंड में नॉकआउट हो जाएगा? ये सब जो फॉरेन कोच जो है उसने काफ़ी प्लानिंग किया था हम लोग के साथ, प्लानिंग करने के बाद आई थिंक फर्स्ट राउंड में देख लें कैसा है, क्या है पंचेस, कैसा मूवमेंट कर रहा है, क्या है, तो फर्स्ट राउंड वही चौथ दिन देख रहा था उसको मैं कैसा है बोल के, देन सेकंड राउंड में इजीली हो गया कि हाँ भाई कहाँ मारने से कहाँ लगता है, कहाँ किया। वेल डन सोम, मुबारक हो, और वापस चलते हैं संजय दादा के पास कमेंट्री में। आईबीसी फाइट नाइट के दो मुकाबले हो चुके हैं, ये तीसरा मुकाबला है भारत की पिंकी जांगड़ा और क्लाउडिया फेरेंजी के बीच, जो के स्लोवाकिया की है, गजब का मुकाबला होगा, कहीं मत जाइए, मिलते एक छोटे से ब्रेक के बाद।
आईबीसी फाइट नाइट मार्की इंटरनेशनल चार राउंड होने वाले हैं। क्लॉडिया फेरेंस्की के सामने है वो जिन्हें कहा जाता है द जायंट किलर, हिसार हरियाणा की पिंकी जांगरा। पिंकी के बारे में क्या कहें, कॉमनवेल्थ गेम्स 2014 ब्रॉन्ज मेडलिस्ट, थ्री टाइम्स नेशनल चैंपियन, 3 गोल्ड 1 सिल्वर 1 ब्रॉन्ज इंटरनेशनल मेडल्स में। दादा बड़ा मुकाबला ये। बिल्कुल पिंकी चांगड़ा के लिए खास तौर पर बड़ा मुकाबला है, डेब्यू कर रही हैं और जहां तक दोनों का सवाल है उम्र में 3 वर्ष पड़ी हैं, लेकिन ये सिर्फ एक नंबर है जैसा कि हम पहले भी चर्चा कर चुके हैं। सोम बहादुर पुन ने पिछले मुकाबले में ये दिखाया भी है कि उम्र सिर्फ एक नंबर है। और जहां तक प्रो का सवाल है 16 विंस हैं क्लाउडिया फेरेंसी की। और इस मुकाबले के लिए पहले चलते हैं रिंग अनाउंसर के पास। लेडीज एंड जेंटलमैन फॉर द थर्ड फाइट ऑफ द इवनिंग इन द लाइट बैंटमवेट कैटेगरी प्लीज पुट योर हैंड्स इन द रेड कॉर्नर फ्रॉम ब्रासिलेवा स्लोवाकिया वेइंग 114 pounds और 51.7 kgs, height 163 centimeters and reach 160 centimeters. She has a professional boxing record of over 76 fights with 16 wins and 7 knockouts. Now, can we hear for Claudia Ferenczi? Her challenger for the night from India, fighting out of the blue corner from Hisar, Haryana, weighing 114 pounds or 50 kgs, height 163 centimeters and reach 165 centimeters. She was Commonwealth Games bronze medalist at Glasgow in 2014 and three-time national champion from the Income Tax Department, and now making her professional boxing debut. Please welcome with a big cheers, Pinky Chandra. Seasons came and changed the time. When I grew up, I called him mine. He would always laugh and say, "Remember when we used to play? Bang, bang. I shot you down, bang, bang. You hit the ground, bang, bang. That awful sound." And the fight officials for the third fight, referee in the ring, Rahul Sharma from Delhi, India. Judge number 1, Arjun Bhuyan from Rourkela, India. Judge number 2, Ajay Salvi from Pune, India. And judge number 3, B.B. Thapa from Pune, India. Yeah.
और एक अहम मुकाबला शुरू होने की कगार पर पिंकी जागना बनाम क्लॉडिया फेरेंस की। ये रिंग है उनका होम, लोहा मनाने वालों में शामिल है मैरी कॉम, दो बार में हरा चुकी हैं। हिसार की लाडो हरियाणा की शेरनी पिंकी जांगड़ा। बिल्कुल, और पिंकी जांगड़ा से काफी कुछ उम्मीद है मैरी कॉम को। देखिए किस तरह से अपने फेस को आगे कर रही हैं इस समय क्लॉडिया फेरेंस, इन्वाइट कर रही हैं पिंकी को कि आप पंच लगाएं, और पिंकी कह रही हैं ओके आपने होता दिया आपने तो मैं कबूलूंगी। लेफ्ट जैब दिया था सीधा, और कोशिश वहां पर स्ट्रेट जैब, मगर इवेसिव एक्शन बहुत बढ़िया। बिल्कुल, चार राउंड का ये मुकाबला होगा, दो दो मिनट का हर राउंड होगा, और ये पहला राउंड है। दोनों एक दूसरे को फिलहाल भांपने की कोशिश, क्योंकि आपस में एक दूसरे से खेलने का कोई तजुर्बा इनके पास नहीं। और आजकल बॉक्सिंग में मार्क्स जो मिलते हैं दादा, वो सिर्फ अटैक करने के नहीं मिलते हैं, आप ओवर प्रोटेक्टिव अगर ज्यादा हो जाते हैं नेगेटिव मार्किंग हो जाती है, और वो एक बहुत ही क्रूशियल एक अहम हिस्सा बन जाता है। और पंचेस भी कैसे लग रहे हैं, अगर पावर पंचेस ज्यादा है तो फिर आपको बेहतरीन पॉइंट्स मिलेंगे। और शुरुआती समय एक मिनट का वक्त निकल चुका है। जो इनका हेयर स्टाइल है, मुझे लैला अली का हेयर स्टाइल याद आता है, और जो इनके कोच हैं वो हैं जो क्लाउ। जो क्लाउ मेंटोर थे इवेंडर होलीफील्ड के, और मेंबर ऑफ मोहम्मद अली कोचिंग टीम, वो इनको कोच कर रहे हैं पिंकी जांगड़ा को आजकल। बिल्कुल, 1976 में उन्होंने यूएस की ओलंपिक टीम को कोच किया था, और यहां पर यह क्लिंच किया है क्लॉडिया फेरेंसी ने। कॉम्बिनेशन लेफ्ट राइट अपरकट भी शानदार, पिंकी जांगड़ा अपना जलवा दिखाती हुई, और देखिए आंखों में देख रही है, अटैक कहीं भी करें आंखों में आंखें गाड़ रही है। बॉडी लैंग्वेज और मेंटल टफनेस बहुत इंपॉर्टेंट रोल अदा करती है, और पिंकी जांगड़ा यहां पर मुकाबला करते हुए रोहतक में ट्रेनिंग ले रही हैं। पैरों के थिरकन पर पंचेस का खुमार, ये है आप सबके लिए यहां पर आईबीसी बॉक्सिंग फाइट नाइट का खुमार। 4-3-2 पिंकी जांगड़ा, इवेसिव एक्शन, बहुत ही बेहतरीन राउंड समाप्ति। पहला राउंड समाप्त, लेकिन दूसरे राउंड में क्या होगा, एक ब्रेक पे चलते हैं। IBC बॉक्सिंग फाइट नाइट में आपका एक बार फिर स्वागत है। दूसरा राउंड है पिंकी जांगड़ा हरियाणा की वर्सेस क्लॉडिया फेरेंस की। बहुत इंटरेस्टिंग पहला राउंड हुआ था संजय बैनर्जी के साथ, मैं पदमजीत शेरावत। पदमजीत शेरावत के स्ट्रेट की हैं पिंकी जांगड़ा जी, बिल्कुल, और हिसार की लाडो है हरियाणा की शेरनी है। बिल्कुल, लेकिन आप देखिए किस तरह से, और लगातार पंचेस लगाने की कोशिश की है यहां पिंकी ने। अच्छा अग्रेशन है उनमें, कहीं भी कमजोरी नहीं है। देखिए जो बॉक्सर मैरी कॉम को दो बार हरा चुकी हूं उनमें निश्चित तौर पर अपने आप हौसला बढ़ जाता है। 2014 ग्लासगो में ब्रॉन्ज जीता था पिंकी ने, और इस समय तकरीबन क्लिंच की सिचुएशन में थी यहां पर क्लॉडिया फेरेंसी, लेकिन अपने आप को सुरक्षित निकाला पिंकी जांगड़ा ने। बढ़िया पंचेस, और देखिए शुरू में हाई गार्ड के साथ क्लॉडिया खेल रही थी, अब वापस से उसी टेक्निक को आजमाने की कोशिश करें। क्लिंच किया पिंकी ने, बैक ऑफ द बॉडी अलाउड नहीं होता मारना। अब तक जो तीन मिनट का मुकाबला हुआ है, मुझे तो दोनों तकरीबन बराबर दिख रही हैं। पिंकी का पलड़ा भरे ही थोड़ा सा भारी 19-20 जरूर हो जी, बिल्कुल, मगर तीन जजेस होते हैं और तीन अपनी मार्क्स देते हैं, 10-10 में से मार्क्स देते हैं, एक्यूमुलेटिव जो मार्क्स होते हैं वो फिर डिसाइड करते हैं अंत में जाकर विनर कौन है। मगर पुन को तो जरूरत ही नहीं पड़ी जजेस की, नॉकआउट कर दिया पुन ने, तो धुन करके रख दिया, बहुत आराम के साथ खेले, खड़े खड़े खेले। मगर ये दादा लग रहा है कि बराबरी का मामला है, हल्का सा एज जरूर नजर आ रहा है पिंकी जांगड़ा के पास, जिन्हें जायंट किलर कहा जाता है। बिल्कुल, पिंकी जांगड़ा मैरी कॉम को शिकस्त दे चुकी हैं दो बार, नेशनल चैंपियन रह चुकी हैं चार बार, क्या गजब का उनका रिकॉर्ड है, और अभी यूएस के कोच के अंडर में ट्रेन कर रही हैं खुद को।
जी हाँ, कोच जो क्लाउ मेंटोर रहे हैं इवेंडर होलीफील्ड के, जो कोचिंग टीम थी मोहम्मद अली की उसके मेंबर भी थे। आखिरी तीन दो पिंकी जंग, ओ जाते जाते दो पंच स्पेस पर खा गई। क्या कितना जरूरी अहम होगा, वो कितना अहम होगा हम बताएंगे एक ब्रेक के बाद। IBC Fight Night, पिंकी चांगड़ा का मुकाबला क्लाउडिया फेरेंजी के साथ राउंड नंबर तीन शुरू हो चुका है। पिंकी चांगड़ा ने अब तक अच्छा प्रदर्शन किया है। जहां तक क्लाउडिया का सवाल, काफी एक्सपीरियंस है पैडी, 77 बाउट्स इससे पहले वो लड़ चुकी हैं प्रो बॉक्सिंग में, और उसके सामने अगर देखा जाए पिंकी को तो वो तो जस्ट स्टार्ट कर रही है, डेब्यू कर रही है, मगर एक्सपीरियंस में दादा बिल्कुल कमी नजर नहीं आया। पिंकी लगातार जैसी देखा मौका था वहां पर, बिल्कुल लेफ्ट हुक स्ट्रेट टू द फेस। भारत की उभरती हुई बॉक्सर लगातार एकदम स्ट्रेट पंचेस, अपर कट बड़े अच्छे लगा रही हैं। अच्छी स्ट्रेटजी। क्लाउडिया फेरेंजी अचानक डिफेंस में चली जाती हैं और ओपन गार्ड छोड़ दिया था, कहा था निमंत्रण दिया था पिंकी को कि आइए चुनौती कबूली है। पिंकी मौका नहीं गवाएंगी, बिल्कुल ये मुकाबला नॉकआउट नहीं हो सकता, कोई उसकी सूरत दिखाई नहीं दे रही है। दोनों एकदम बराबरी की मुक्केबाज और ये सिर्फ 55 सेकंड का समय बाकी है राउंड नंबर थ्री में। चार राउंड होने हैं यानी कि 50 सेकंड बाद 2 मिनट का आखिरी राउंड बचेगा और वो बिल्कुल बराबरी तक जाएगा मुझे ऐसा लग रहा है दोनों के बीच में। मगर अच्छा शैली वहां पर, इस शैली को कहा जाता है फिनिशियल, ये वो गार्डिंग पोजीशन होती है जब आप रोप्स पर हो और बेहद कारगर साबित होती है। यहां पर क्लेंच किया पिंकी ने। क्लाउडिया फेरेंजी का नॉकआउट परसेंटेज सिर्फ 9 है, मुबारक का 50% था, वो बताता है कि कितने जबरदस्त बॉक्सर थे जिन्होंने विपिन को शिकस्त दी थी। जी बिल्कुल, और जितना हमने सोचा था उससे कहीं नजदीकी मुकाबला अंत में नजर आया, हम सोच कर बैठे थे वन साइडेड होगा। पिंकी ने यहां पर इम्फाल में रोर पड़ा दिया है। काफी लोकप्रिय पिंकी चांगड़ा, भारत की बेहतरीन बॉक्सर। और जब पिंकी प्रहार करती हैं तो बैकग्राउंड में पिंकी पिंकी का शोर गूंज रहा। 3 राउंड समाप्त, 1 राउंड बचा हुआ है, छोटा सा ब्रेक, लौटेंगे जल्दी। IBC बॉक्सिंग फाइट नाइट में आप सबका एक बार फिर खैर मकदम। मैं पद्मजीत शेरावत संजय बैनर्जी के साथ, चौथा राउंड इस बाउट का क्रूशियल मुकाबला ये भारत की पिंकी जांगरा बनाम हंगरी की क्लाउडिया फेरेंस की। दादा क्या कहता है दिल, क्या कहता है दिमाग? दिल तो कहता है कि पिंकी जीते और दिमाग कहता है कि चौथे राउंड का इंतजार करना होगा। बिल्कुल बिल्कुल, और 90 सेकेंड मात्र रह गए क्लिंच करने की कोशिश, क्या दोनों में से ऑल आउट कौन जाएगा? प्रहार किसके ज्यादा रहे हैं? पिंकी के।
और यहां पर क्लिंच किया क्लाउडिया ने, और ये मान करके चलिए कि आखिरी 30 सेकंड इस मुकाबले के काफी इंटरेस्टिंग होने वाले हैं, काफी जोरदार होने वाले हैं, प्रहारों की बौछार होगी उन आखिरी 30 सेकंड्स में। बिल्कुल होगी, क्योंकि अब करो या मरो की स्थिति, ये 60 सेकंड अब आपको बता देंगे किस तरीके से ये मैच आगे बढ़ेगा, खत्म होगा। जजेस के पॉइंट्स बहुत सर्टेन नहीं होते बॉक्सर उन पॉइंट्स के बारे में, और इसलिए ज्यादा से ज्यादा पॉइंट्स बनाना इस समय जरूरी है। और पिंकी को अब ऑल आउट जाना होगा, 45 सेकंड शेष इस तीसरे मुकाबले में। आज के दिन 5 बाउट होनी है, 2 ऑलरेडी हो चुकी। अच्छा स्ट्रेट मारा था पिंकी ने, लेकिन खूबसूरत बचाव वहां पर क्लाउडिया फेरेंजी का। क्लाउडिया फेरेंजी का तजुर्बा यहां पर काम आ रहा है और पिंकी का जोश। और क्लाउडिया थोड़ी थकी हुई नजर आ रही है, पिंकी क्या यहां पर ऑल आउट जाएंगी? दोनों में से दोनों नहीं, ओपन का छोड़ा हुआ है, लगातार कॉम्बिनेशन की कोशिश दोनों ही बॉक्सर्स द्वारा। 20 सेकंड, रोमांच अपनी सरहदों को पार करता हुआ, सिर्फ 15 सेकंड का वक्त बाकी है इस चौथे और आखिरी राउंड में। कौन जीतेगा ये कह पाना मुश्किल, अब तक की बाउट्स देखकर दोनों तकरीबन बराबरी की दिखाई दे रही हैं, मगर क्लाउडिया ज्यादा थकी हुई नजर आ रही है। पिंकी ने ओपन कार्ड दे दिया है, ओ बहुत अच्छा रिट्रीविंग स्किल्स भी, मुकाबला अंत में समाप्त, मगर अच्छा लगा दोनों ने गले मिलकर कहा वेल प्लेड, नतीजा आपके सामने चल जाएगा, चारों राउंड इस मुकाबले में समाप्त। दादा बता दीजिए आपका दिल क्या कह रहा है? बिल्कुल, दिलों की धड़कन को रोकने का वक्त है, और यहां मौजूद तमाम लोग क्या खूबसूरती के साथ इस प्रो बॉक्सिंग को एंजॉय कर रहे हैं। हिंदुस्तान में एक नई शुरुआत हो चुकी है प्रो बॉक्सिंग की, आईबीसी फाइट नाइट इम्फाल उसकी मेजबानी कर रहा है, और ये बाउट थी अभी अभी पिंकी जांगड़ा और क्लाउडिया फेरेंजी के बीच, बहुत अच्छा मुकाबला। कौन जीता उसके लिए हमें इंतजार करना पड़ेगा, क्योंकि ये मान करके चलिए कि ये मौका, ये मुकाबला बहुत ही क्लोज था, लेकिन पिंकी ने काफी संभावनाएं दिखाई हैं, भविष्य पिंकी के सामने है। बहुत बढ़िया प्रदर्शन पिंकी का, क्लाउडिया फेरेंजी 77 बाउट्स का एक्सपीरियंस, 77 बाउट्स का एक्सपीरियंस, और अब चलते हैं विक्ट्री अनाउंसमेंट के लिए। कौन जीतेगा इस मुकाबले को? Ladies and gentlemen, we have a decision for the bout number 3 in women's light bantamweight category. Judges, judge number 1, Arjun Bhuyan, 36 against 40. Judges 2, Ajay Salvi, 36 against 40. Judge 3, B.B. Thapa, 36 against 40. And the winner by unanimous decision in the blue corner, Pinky Jangra. पिंकी जांगड़ा ने इस मुकाबले को जीता, और एक नजर दौड़ा लेते हैं पिंकी जांगड़ा के क्लाउडिया फेरेंजी के साथ मुकाबले पर, लेकिन दर्शकों को देखिए क्या एंजॉय कर रहे हैं, हर टेक्निक का, बॉक्सिंग को बहुत नजदीक से देखा भाला और पहचाना है इम्फाल मणिपुर के तमाम दर्शकों ने, और इनको इंतजार है उन हाइलाइट्स का जो कि पिछले मुकाबले की है। क्लाउडिया फेरेंजी और ये हैं पिंकी जांगड़ा, कॉन्फिडेंट शुरुआत, पहला राउंड, क्या खूबसूरत पंचेस, बहुत सूझबूझ के साथ पिंकी ने खेला, भले ही डेब्यू कर रही हैं प्रो बॉक्सिंग में लेकिन कोई अंडर प्रेशर नहीं, और शुरू से आखिर तक उन्होंने इस चीज को मेंटेन रखा। क्लाउडिया फेरेंजी के पास एक्सपीरियंस था, 77 बाउट्स का उनके पास एक्सपीरियंस है,
लेकिन इसके बावजूद भारत की पिंकी जांगड़ा ने उन्हें शिकस्त दी। पिंकी जांगड़ा भारतीय मुक्केबाजी में बढ़ता हुआ एक बहुत बड़ा सितारा। और अब हम आपको लिए चलते हैं हरियाणा की पिंकी जांगड़ा के साथ बातचीत के लिए। मौजूद हैं हरियाणा के ही पदमजीत सहरावत। और पिंकी ये बताइए कि जिस तरीके की जीत आपने दर्ज की, हरियाणा में कहते हैं कि धुम्मा ठा दिया। जी बिल्कुल, यहाँ का क्राउड देख के और इतनी पब्लिक में सपोर्ट कर रही थी, जरूर धुम्मे ही ठाने थे। मैरी कॉम को आप दो बार हरा चुकी हैं, क्या वो कॉन्फिडेंस यहाँ पर काम आया? जी बिल्कुल, मणिपुर इम्फाल उसका होम ग्राउंड है और वहाँ आके इतने लोगों का प्यार मुझे मिल रहा है, तो मैं जोश वैसे ही आना था कि मैरी कॉम को हराया और वो लोग मुझे प्यार कर रहे हैं, तो और भी जोश था यहाँ पर। कितना आपने होमवर्क किया था आप इस बाउट के लिए, क्लॉडिया को कितना आपने गूगल पे जाकर रिसर्च किया? सबसे पहले तो मैं अपने गेम पे ध्यान देती हूँ और लास्ट के दो तीन दिन पहले मैंने उसकी फाइट देखी थी कि कैसा स्टाइल है, ऑर्थोडॉक्स है या साउथ पोल है, वो सब देखा था। बाकी मेरी ही अपनी मेहनत थी, मेरा अपना गेम खुद का था जो मैंने खेला है। पिंकी जांगड़ा से अब सारे भारतीय क्या उम्मीद रखें आगे? हर खिलाड़ी का सपना होता है ओलंपिक में मेडल लाना, देश के लिए मेडल लाना, और पिंकी का भी वही सपना है। 2020 दूर नहीं है, जस्ट 3 साल बचे हैं और वो जल्दी ही सारे भारत को, पिंकी जो सपना रखते हैं, भारत देश जो प्यार देते हैं, और वह मैं उसे कायम रखूंगी। एक छोटा सा सवाल आपसे, वो ये कि आप ये जीत किसको डेडिकेट करना चाहेंगे? सबसे पहले तो मैं अपनी फैमिली को डेडिकेट करना चाहूंगी। मेरे भाई बॉक्सर रहे हैं, वो मेरा बहुत साथ देते हैं। मैं ये पहली फाइट, प्रो फाइट जो मेरा डेब्यू था, जो जीत मुझे मिली है, मैं उसे मेरे भाई को डेडिकेट करना चाहूंगी। बहुत बढ़िया, हरियाणा की लाड़ो ने अपने भाई को जीत डेडिकेट किया। बैक टू दादा इन द कमेंट्री बॉक्स। बेहतरीन मुकाबलों की छड़ी लगी हुई है आईबीसी फाइट नाइट में और ये बाउट नंबर 4 है जो कि तमिलनाडु के 4 बार के स्टेट चैंपियन जगन्नाथ का मुकाबला करेंगे सिद्धार्थ वर्मा। कहीं मत जाइए, मिलते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद। RK, the next fight, the guy is going to get the belt. So the guy is going to come with the belt. So he's going to hand over the belt to the judges. So if he... Okay, so I'll tell them to take it inside the ring. स्वागत है आपका एक बार फिर इस बड़े मुकाबले में जो कि जगन्नाथन सामने हैं सिद्धार्थ वर्मा के। 8 राउंड का मुकाबला है क्योंकि ये नेशनल टाइटल फाइट है, आईबीसी फाइट नाइट का ये 4th मुकाबला जगन्नाथन और सिद्धार्थ वर्मा के बीच। जी हां, 3 बार नेशनल सिल्वर मेडलिस्ट एमेच्योर रिकॉर्ड उनका, और हेड टू हेड देखिए दादा, दोनों के बीच में वेरी लिटिल चूज। बिल्कुल, अगर प्रो रिकॉर्ड दोनों का देखा जाए तो दोनों को ही अपनी पहली जीत की तलाश है, तो आज जो भी जीतेगा प्रो बॉक्सिंग में उसे पहली जीत मिलने वाली है। डिफरेंसेस बहुत कम है, थोड़ी सी हाइट ज्यादा है आप अगर देखें जगन्नाथन की सिद्धार्थ वर्मा के कंपेरिजन में, और उम्र का जहां तक सवाल है वो सिद्धार्थ वर्मा का प्लस है। यूथ नोज नो फियर जैसा कहते हैं, और एक्सपीरियंस यहाँ पर क्या काम कर सकता है वो हमने देखा, पुन क्या कर सकते हैं। और अब हम चलेंगे हमारे रिंग अनाउंसर के पास। Coming up next is an interesting bout. The 4th fight of the evening in super welterweight category.
And this is the IBC national title. Can we hear for that? The IBC national title bout. Please welcome, fighting out of the red corner from Chennai, Tamil Nadu, weighing 154 pounds or 69.8 kgs, height 181 centimeters and reach 179 centimeters. He has an amateur boxing record of over 30 fights with 20 wins. His professional boxing record stands at 2 fights and 2 wins, but no knockouts. Can we hear for Jagannathan B? Opponent for the night, fighting out of the blue corner from Pune, Maharashtra, weighing 154 pounds or 69 kgs, height 135 centimeters and reach 170. He is a three-time national silver medalist from the Indian Railways. He has a professional record of 4 fights. And 4 wins, and the current IBC national champion, Siddharth Verma. I'm a wolf in sheep's clothing. Only nigga that you know can chill. Go back and get the streets open. I've been doing this for 19 years. Niggas wanna fight me, fight these tears. I put in work all for the kids. These cats come from God, but work this. They don't know who they be. Look at them, they don't know who they see. First we gonna rock, then we gonna roll. Then we let it pop, don't let it go. X gon' give it to ya, they gon' give it to ya. X gon' give it to ya. As I said, this is the IBC national title. So, can we hear once again a big cheers for both the boxers? The fight officials for the bout is referee in the ring of Padmakar from Pune, India. Judge 1, Arun Bhuyan from Rourkela. Judge 2, Vijay Tirki from Delhi. Judge 3, B.B. Thapa from Pune. Both
boxers. Listen to me. Protect yourself at all the time. Follow my instructions at all the time. Fair play and established waistline. It's clear. All the best. Every day. First round is ours. Let's go. Get it. There's no Vaseline on our wife. Nothing. Why? We need to get that. और ये मुकाबला शुरू, आठ राउंड्स होने वाले हैं। ओ, शुरू से ही जगन ने कहा हाई गार्ड लीजिए, मगर वहां पर सिद्धार्थ ने बॉब एंड वीव का अच्छा इस्तेमाल। खोमान लंपाक स्टेडियम में समय दर्शक हर मुकाबले का, हर बाउट का लुत्फ लेते हुए, और ये मुकाबला सबसे अहम मुकाबला अब तक का, क्योंकि सिद्धार्थ वर्मा आईबीसी का अपना टाइटल बचाने के लिए संघर्ष कर रहे हैं और उन्हें चुनौती दी है पांच बार तमिलनाडु स्टेट के चैंपियन जगन्नाथ ने। ओह, क्या यहां पर सिद्धार्थ ऑल आउट के लिए जाएंगे या कैलकुलेटिव मूव होगा, क्योंकि आठ राउंड है दादा। बिल्कुल लंबा सफर तय करना है और शुरुआत में ही जोर लगाने से बाद में परेशानी में पड़ेंगे बॉक्सर, इसलिए पहले आराम से। लेकिन बॉडी लैंग्वेज में अगर देखें तो सिद्धार्थ वर्मा थोड़ा सा भारी जरूर दिखाई दे रहे हैं। जी बिल्कुल, और देखिए सिंपल स्कोरिंग होती है, जितने बॉडी ब्लोज आप देते हैं उतने आपके अंक जुड़ते जाते हैं, मगर अगर आप नेगेटिव टैक्टिक्स अपनाते हैं तो नेगेटिव मार्किंग हो जाती है। आप शरीर के पीछे अगर बॉक्स करना शुरू कर दें, हिट करना शुरू कर दें, तब पॉइंट्स आपसे छीन लिए जाते हैं, आपके ओपोनेंट्स को दे दिए जाते हैं। तो ये सिर्फ जोश का खेल नहीं है, इसमें होश भी उतना ही जरूरी है। बिल्कुल, कॉशन विद अग्रेशन। और जहां तक सिद्धार्थ वर्मा का सवाल है, 2006 में नेशनल सिल्वर जीता था और 2015 में भी उन्होंने नेशनल में सिल्वर जीता है। उनके ओपोनेंट थ्री टाइम्स नेशनल क्वार्टर फाइनलिस्ट। शुरू में देखा था जब ये बिल्कुल रेफरीज ऑफिशियली बाउट अनाउंस करते हैं, शुरुआत करते हैं, दोनों किस तरीके से एक दूसरे की आंख में आंख डालकर कुछ कह रहे थे। बिल्कुल, क्योंकि ये जो मुकाबला है, खासतौर से बॉक्सिंग के मुकाबले, वो आंखों से ही लड़े जाते हैं। अगर आपकी आंख झुकी तो इसका मतलब आपका अपोनेंट हावी हो सकता है। जी बिल्कुल, याद आ जाती है जब इनको देखते हैं, निम्बल फुटेड मोहम्मद अली की याद आ जाती है। Floats like a butterfly, stings like a bee. बिल्कुल, बहुत ही महान मुक्केबाज, और इस खेल को पूरी दुनिया में लोकप्रिय बनाने में शायद सरे फहरिस्त मोहम्मद अली। रोहतक जी, जब बाउट है बिल्कुल कॉशन, जैसे कि आपने कहा मिक्स्ड विद अग्रेशन, और यहां पर सिद्धार्थ डोमिनेट कर रहे हैं प्रोसीडिंग्स को। जगन्नाथ देखिए काफी हाई गार्ड ले रहे हैं सिद्धार्थ, जगन्नाथ के सामने सही रणनीति, कोई मौका नहीं दे रहे पंचेस का, खासतौर से ये देखते हुए दोनों ही बॉक्सर हाई गार्ड पर यकीन कर रहे हैं। और अब कुछ पंचेस जरूर लिए हैं, लेफ्ट हुक राइट हुक लगाया है सिद्धार्थ ने, और उसके बाद जैब भी, अच्छा कॉम्बिनेशन। और अब कोशिश ये कि जगन को किसी तरीके से रोप्स पर धकेला जाए, उसके बाद डिफेंसिव टैक्टिक्स अपनाने पर मजबूर हो जाता है वो बॉक्सर जो कि रोप्स की तरफ धकेला जाता है, मगर जगन लगातार रोप्स को अवॉइड करते हुए। दोनों का स्टांस देखा जाए तो बिल्कुल ऑर्थोडॉक्स पारंपरिक स्टांस मुक्केबाजों का, आमतौर पर हाई गार्ड। आप देखें विपिन का स्टांस थोड़ा सा डिफरेंट था, वो हाई गार्ड ले ही नहीं रहे थे, लेकिन ये बिल्कुल ट्रेडिशनल बॉक्सर्स की तरह। बिल्कुल, और दो एक तीन चार पंच, मगर सेकंड कोई भी नहीं बचा। यहां पर सिद्धार्थ जानते हैं थोड़ा सा ब्रेक लेंगे, लौटिए कहीं मत जाइए। IBC बॉक्सिंग नाइट में आप सबका एक बार फिर से खैर मकदम। ये दूसरा राउंड
और ये है नेशनल टाइटल फाइट सिद्धार्थ वर्मा बनाम जगन्नाथन और खुमन लैंपाक स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स से। मैं पद्मजीत शेरावत संजय बैनर्जी के साथ आप सबका हार्दिक इस्तकबाल करता हूं, स्वागत करता हूं एक बार फिर। सूझबूझ से भली ये रणनीति का मुकाबला होगा क्योंकि 8 राउंड लड़ने हैं और ये देखिए पंचेस लगाए जरूर अपर कट पर ज्यादा यकीन कर रहे हैं लेकिन दोनों का हाई गार्ड है, फेस को पूरी तरह से कवर किया हुआ है। दादा मैच से पहले हमने देखा कि एंड बैक पर सिद्धार्थ ने 5 मिनट लगाए जबकि उनके ओपोनेंट ने कुछ भी नहीं किया, बचाने की कोशिश की और बिल्कुल ऐसे लग रहा है पंचिंग बैग हो गए हो यहाँ पर जगन्नाथन, मगर लौटाया 2 प्रहार 1-3 ओ दमखम में सिद्धार्थ इस समय 20 पड़ते हुए। पैडी मुझे लगता है कि 8 राउंड चलना मुश्किल होगा क्योंकि इस तरह से अगर ये पूरी शिद्दत के साथ इस मुकाबले में उतरेंगे तो कब तक खींच पाएंगे देखना होगा। जी बिल्कुल, और यहाँ पर आपका स्टेमिना आपकी एजिलिटी एबिलिटी के साथ साथ बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है। और यहाँ देखिए वो कह रहे हैं हाई गार्ड ले लिया, हाई गार्ड लेने के बाद अगर आप एल्बोस पर हिट करते हैं तो आपको पॉइंट्स नहीं मिलते और इसीलिए ज्यादातर हाई गार्ड पर दोनों ही बॉक्सर्स, जगन्नाथ जो कि 5 बार तमिलनाडु स्टेट के चैंपियन रह चुके हैं, सिद्धार्थ वर्मा को चैलेंज कर रहे हैं जो कि आईबीसी के, और ये देखिए बौछार यहां पंचेस की, हुक्स की बौछार, बेहतरीन प्रदर्शन करते हुए सिद्धार्थ वर्मा, कॉन्फिडेंस में कहीं कोई कमी नहीं, उत्साह जोश वर्धक, हुक जैब दिया अपरकट की कोशिश, ओह दे दिया दोनों ही आर्म्स के बीच में से, जैसी जगह मिली नाप दिया। नो सेफ प्लेइंग, एक दूसरे पर आक्रामकता यही, और ये देखे सिद्धार्थ वर्मा लगातार हमले बना रहे हैं, लगातार प्रहार कर रहे हैं, जगन्नाथ थोड़ा सा बैकफुट पर हैं लेकिन क्या ये रणनीति है बैकफुट पर आना या वो सचमुच कमजोर पड़ते जा रहे हैं। निश्चित तौर पर एक बात तो बिल्कुल तय है कि सिद्धार्थ इस मैच की पेस को डिक्टेट कर रहे हैं, पहले राउंड में हमने देखा जब राउंड खत्म हुआ किस तरीके से वो एग्जल्ट किया, उन्होंने ऑडियंस की तरफ देखकर हवा में उछले, वो दर्शाता था कि वो कॉन्फिडेंट है कि पहला राउंड उनके हक में गया होगा। न सिर्फ पहला राउंड बल्कि जिस समय वो एंट्री ले रहे थे कोर्ट में उस समय भी बिल्कुल अलग ही अंदाज था, रिंग में पहुंचते समय अगर आप बॉक्सर को देख करके महसूस कर लेते हैं कि वो कैसा है तो उसी से आपको अंदाजा लग जाता है कि मुकाबला होने वाला कैसा है। सवाल यह है कि क्या ये मैच 8 राउंड तक जाएगा या क्या वो होगा जो कुन ने किया था अपने ओपोनेंट को, यानी कि नॉकआउट, क्या आईबीसी बॉक्सिंग फाइट नाइट के दिन जहां 5 मुकाबले होने हैं 3 हो चुके हैं दूसरा नॉकआउट हमें देखने में मिलेगा या नहीं मिलेगा। और हम आपको एक बार फिर याद दिला दें कि जो आखिरी बाउट होगी वो भारत की सरिता देवी की होगी सोफिया बेड्रो के साथ, बहुत बड़ा मुकाबला होगा लेकिन ये राउंड नंबर 2 यहां पर खत्म होता हुआ सिद्धार्थ वर्मा और जगन्नाथन के बीच, सिर्फ 5-6 सेकंड्स बाकी, शुरुआत में थोड़ा सा टाइम जाया हुआ था और उसकी वजह से ये समय यहां पर बढ़ा और ये दूसरा राउंड खत्म हुआ। किसकी बढ़त है सिद्धार्थ शायद 20 है 19 नहीं, एक ब्रेक। स्वागत है एक बार फिर आपका इस मुकाबले में, आईबीसी टाइटल के खिताब के लिए सिद्धार्थ वर्मा लड़ रहे हैं लेकिन ऐसा लग रहा है कि शायद जगन्नाथ बहुत फिट नहीं। और दादा मैं जगन्नाथ को अगर कैमरा जाना चाहिए उन पर क्योंकि वो मेडिकल ट्रीटमेंट ले रहे हैं और मुझे लग रहा है उन पर क्रैम्प्स आ गए हैं और ये ऐसे क्रैम्प्स हैं दादा जो मुझे नहीं लगता वो उठ पाएंगे क्योंकि अगर इफ यू जस्ट लुक एट ऑन हिज फेस ही इज राइविंग इन पेन, वो दर्द में है। अचानक सेकंड राउंड के खत्म होने के बाद ही ये क्रैम्प्स उन्होंने फील किए और इतने ज्यादा ट्रीटमेंट उनका हो रहा है लेकिन खड़े भी नहीं हो पा रहे हैं, ऐसे में आगे के 6 राउंड्स क्या होंगे या सिद्धार्थ वर्मा अपना टाइटल बचा लेंगे। जी हाँ, इसका भी दादा एक टाइम लिमिट होता है, अगर आप मेडिकल जो आपने टाइम आउट लिया है उसको अगर आप एक्सीड कर जाते हैं
दो मुकाबला आपके अपोनेंट को दिया जाएगा। और मेरे ख्याल से सिद्धार्थ ने सेलिब्रेट करना शुरू कर दिया है। सिद्धार्थ साइकोलॉजिकल एडवांटेज ले रहे हैं या वहां पर जगन्नाथ ने अभी ऑफिशियल अनाउंस नहीं किया है, वो कह रहे हैं आप प्रे कीजिए मैं लड़ूंगा। एंड दिस इज व्हाट आईबीसी बॉक्सिंग नाइट फाइट इज ऑल अबाउट। बिल्कुल, मुक्केबाजी जाबाजों का खेल है और घायल शेर कहीं ज्यादा खतरनाक होता है, लेकिन घायल शेर को खड़े होने की जरूरत है। जगन्नाथ कह रहे हैं मुझे खड़ा कीजिए, मैं लड़ना चाहता हूं, लेकिन लगता नहीं है कि वो इस मुकाबले को आगे जारी रख पाएंगे। यहां मौजूद दर्शकों के चेहरे देखिए, बिल्कुल सब कुछ उनके चेहरे बयां करते हुए, सारे इमोशंस फिलहाल उनके चेहरे पर एक ही भाव कंसर्न का, भावनाओं के समंदर में गोता लगाते हुए यहां मौजूद तमाम दर्शक कि क्या जगन्नाथ वापस लौटेंगे, क्योंकि जिस तरह से पहले दो राउंड्स थे बेहतरीन प्रदर्शन था, लेकिन उसके बाद कोई बॉक्सर अगर इस तरह से हट जाए बाउट से तो वो बहुत अफसोसजनक होता है। दादा उन खड़े नहीं हो पा रहे हैं क्योंकि क्रैम्प्स ऐसी चीज है, आप खड़े नहीं हो पाते। अक्सर एथलीट्स को जब क्रैम्प आते हैं तो उन्हें स्ट्रेचर पर बाहर लेकर जाया जाता है, ये खड़े हो रहे हैं यही बड़ी बात है। मेरे ख्याल से ये बाउट आगे नहीं बढ़ेगी। सिद्धार्थ वर्मा ने तकरीबन सेलिब्रेशन शुरू कर दी है क्योंकि आईबीसी का खिताब उनके पास है और अगर जगन्नाथ वापस नहीं लौटे तो ये खिताब उन्हीं के पास रह जाएगा। 8 राउंड का ये मुकाबला क्या थर्ड राउंड पे खत्म हो जाएगा, लगातार ये बताते हुए सिद्धार्थ उनके चेहरे पे सुकून दिखाई दे रहा है, कहीं कोई तनाव नहीं। ओहो, पर वो कहते हैं कि हौसलों में उड़ान होती है, जज्बों से आपकी पहचान होती है। जगन्नाथ ने कहा छोड़िए दर्द, क्या होता है दर्द, मैं लड़ूंगा। बिल्कुल, बॉक्सिंग जैसा कि मैंने कहा कि जाबाजों का खेल है, दर्द को भुला करके वो लड़ना चाहेंगे, लेकिन पदम इस तरह के फैसले जज्बात में लिए जाते हैं, भावनाओं में लिए जाते हैं, क्योंकि जो उनकी स्थिति है लगता नहीं है कि वो ज्यादा देर टिक पाएंगे। और ऐसे में अगर रेफरी को लगता है कि बॉक्सर खड़ा ही नहीं हो पा रहा है और लिंप कर रहा है तो वो मैच अपोनेंट को दे सकते हैं। उन्होंने पूछा और वो कह रहे हैं आप फिट हो, कह रहे हाँ। रेफरी कह रहे हैं जगन्नाथ नहीं खेल पाएंगे, जगन्नाथ कह रहे हैं नहीं मैं खेलूंगा। जी हाँ, क्योंकि वहां पर उनके पास वो पावर है देखने की कि क्या वो फिजिकली फिट है खेलने के लिए कि नहीं। अगर वो सोचते हैं तो ऐसे में बॉक्सर की नहीं सुनी जाती है कि वो कह रहे हैं मैं खेलना चाहता हूं या नहीं खेलना चाहता हूं। बिल्कुल, ये रेफरी का डिसीजन होगा और उनके क्लब्स अब उतारे जा रहे हैं। इसका मतलब जगन्नाथ का जो सपोर्ट स्टाफ है वो भी उन्हें यही सलाह दे रहा है कि आप बाहर जाएं, पर वो नहीं जाना चाहते और ये जज्बे को सलाम है। मगर खेल के नियम आपको अलाउ नहीं करेंगे, खेल के नियम सिद्धार्थ को मैच दे देंगे, मगर दुर्भाग्यपूर्ण इंजरी हुई है। मगर जज्बा देखिए उनका, वो कहते हैं मैं कितना भी इंजर्ड हो जाऊं मैं खेलूंगा। बहुत ही अनफॉर्चुनेट इंजरी जगन्नाथ की, तारीफ करनी होगी उनके जज्बे की। और यही है मुक्केबाजी, यही है दमखम का खेल, जहां बॉक्सर अपना सब कुछ दांव पर लगा देता है। उन्हें पता है कि इस चोट के बाद उनका टिकना आसान नहीं, लेकिन हार मानना वीरों की निशानी नहीं। बिल्कुल, दम खम और इनके लिए गम। ऐसे में दादा शब्द कम पड़ जाते हैं, क्या कहें आप ऐसे। जगन्नाथ बिल्कुल नाखुश हैं अपने सपोर्ट स्टाफ से, बाहर नहीं निकलना चाह रहे। आप शब्दों के मोहम्मद अली हैं, कहिए कुछ। यहाँ तो शब्द भी कम पड़ जाते हैं। बिल्कुल अब वही स्थिति जो जगन्नाथ नहीं चाहते थे, वही स्थिति जो यहाँ लोग नहीं चाहते थे। चलते हैं अनाउंसमेंट के लिए। Ladies and gentlemen, we have a decision for bout number 4 in men's super welterweight category, and the winner by technical knockout decision in the blue corner, and the reigning champion Siddharth Verma. வியாபாரம் பெருகும் அறியாத தமிழாவும் அறியாமை பிள்ளையாலும் அடையாளம் இருந்தார்
अपना खिताब आईबीसी का सुरक्षित रखा है सिद्धार्थ वर्मा ने, लेकिन इस खिताब को बचाने में शायद किस्मत उनके ज्यादा पास थी। तारीफ करनी होगी जगन्नाथ की। और एक नजर दौड़ा लेते हैं इस मुकाबले के हाइलाइट्स पर। जगन्नाथ और उसके बाद सिद्धार्थ वर्मा, सिद्धार्थ वर्मा की बॉडी लैंग्वेज देखिए, बिल्कुल शुरू से ही आक्रामक, लेकिन जगन्नाथ पहले थोड़ा सा डिफेंसिव, खासतौर से दूसरे राउंड में काफी तेज प्रहार किए सिद्धार्थ ने, और उसके बाद जगन्नाथ दूसरे राउंड के बाद खड़े ही नहीं हो पाए। अच्छा मुकाबला था, अच्छे मुकाबले की उम्मीद थी। ये टाइटल के डिफेंस के लिए सिद्धार्थ वर्मा लड़ रहे थे, और ये देखिए क्रैम्प्स जिसके बाद उठना मुश्किल होता है, और सिद्धार्थ वर्मा ने पहले ही सेलिब्रेशन शुरू कर दिए थे इस मुकाबले के। क्या गजब का प्रदर्शन, आईबीसी का अपना खिताब सुरक्षित रखा सिद्धार्थ वर्मा ने, और यहां मौजूद तमाम लोगों के लिए क्या बेहतरीन प्रदर्शन। और अब हम चलते हैं सिद्धार्थ वर्मा के इंटरव्यू के लिए, जहां मौजूद हैं हमारे साथी पदमजीत सहरावत। सिद्धार्थ निश्चित तौर पर मुबारकबाद। थैंक यू। मगर आप निश्चित तौर पर, आपको ऑप्शन दी जाए तो आप चाहते कि ये मुकाबला आठवें राउंड तक जाता? दुर्भाग्यपूर्ण तरीके से आपके ओपोनेंट इंजर्ड हुए। हाँ, पता नहीं दूसरा राउंड में उसे क्रैम्प आ गया था शायद, मैं भी पता नहीं, बट मैं चाहता था कि मैं आठ राउंड खेलना चाहता था। क्या ये पहली बार था कि आप जगन के खिलाफ खेल रहे थे? हाँ, पहली बार था, इससे पहले भी दो तीन फाइट खेल चुका हूँ और तीनों जीता हूँ, सॉरी चार चार। या इस तरीके की क्या मायने रखती है ये जीत सिद्धार्थ वर्मा के लिए आईबीसी फाइट नाइट का ये टाइटल? ये मेरे लिए बहुत बड़ा मायने, क्योंकि ये मेरी अगली स्टेप है, जैसे एशियन टाइटल, कॉमनवेल्थ गेम्स टाइटल, एशियन पैसिफिक, वर्ल्ड टाइटल, ये हर एक स्टेप है, ये मेरी फर्स्ट स्टेप है, और ये जीतूंगा आगे एशियन टाइटल जीतूंगा। ये मेरा नेशनल डिफेंस था, फिर से मैं नेशनल चैंपियन हुआ, अभी आगे नेक्स्ट है एशिया की तरफ टारगेट है। बस इतना ही कहना चाहता हूँ कि ये मेरा, मतलब मैं एमेच्योर खेलूँ या प्रोफेशनल खेलूँ, पर आखिर देश के लिए खेलना है, तो वही है, देश पहले। तो ये एक टाइम ऐसा भी आएगा कि मेरा नाम मैनी पैक्यू, मेवेदर की जगह मेरा नाम भी लिया जाएगा, तो वही है। तो इसलिए क्या माने कि आज के दिन सिद्धार्थ वर्मा का जन्म हुआ है? हाँ, अगेन फिर से हुआ है। यस, सिद्धार्थ वर्मा ये जीत किसको दर्ज करना चाहेंगे, किसको डेडिकेट करना चाहेंगे? ये मेरी जीत मेरे मॉम डैड को, और मेरे स्पोर्ट्स ऑफिसर, मेरे कोच अशोक सांडिल्या सर जो वर्ल्ड चैम्पियन है बिलियर्ड्स में वो, और जो मेरे कोच है गिरीश पवार, अजीत परब, उन्हें मैं डेडिकेट करना चाहूँगा। थैंक यू सो मच सर। ओके, चलिए अब चलते हैं हम दादा संजय बैनर्जी के पास कॉमेंट्री बॉक्स। एक बेहतरीन मुकाबले की यहां पर उम्मीद थी, लेकिन दर्शकों को थोड़ी सी मायूसी जरूर हुई है, क्योंकि जगन्नाथ जिस तरह से खेल रहे थे पहले दो राउंड्स में, उन्होंने ये दिखाया था कि उनके दमखम में कहीं कोई कमी नहीं है, बेहतरीन रणनीति का प्रदर्शन करते हुए, लेकिन उसके बाद इन दर्शकों को मायूसी मिली, क्योंकि ये टाइटल की रक्षा का खिताब था, और टाइटल की रक्षा में सिर्फ दो राउंड के बाद जगन्नाथ को बाहर जाना पड़ा, और ये चोट उन्हें निश्चित तौर पर परेशान करेगी, उनके मनोबल को गिराएगी, और उन्हें अब इंतजार करना होगा, क्योंकि सिद्धार्थ वर्मा ने अपना आईबीसीटी का जो टाइटल है वो जीत लिया बहुत ही शानदार तरीके से। क्या गजब का प्रदर्शन। और हम आपको ये भी बता दें कि सबसे बड़ा मुकाबला अब से कुछ ही देर में आने वाला है, लेकिन इससे पहले हम आपको लिए चलते हैं पदमजीत सहरावत के पास। थैंक यू दादा। इट्स ऑलवेज वेरी इंपॉर्टेंट टू ब्रिंग टू द फोर पीपल हु एक्चुअली कम अप विद ब्रिलियंट आइडियाज एंड सुपर्ब एग्जीक्यूशन, समबडी हु ब्रीथ्स, ईट्स, ड्रिंक्स स्पोर्ट्स ऑल द टाइम। द सीईओ ऑफ स्पोर्टी बॉक्सिंग आशीष चडाइजे। आशीष, congratulations on a night, four bouts so far, damn big hit this is. Yeah, absolutely, and we are first of all thankful to the crowd of Imphal. Brilliant atmosphere out here, and this is what we were expecting. That's the reason the first fight night we have conducted here. It's brilliant atmosphere, and we are encouraged. We are really encouraged to see this kind of atmosphere. This sport has a potential here. You have one kid, but this is the birth of another child for you, isn't it? Yeah.
You are right, you are right. Quite an analogy. Padma, I'll tell you, this has been a very, very interesting journey. We have been working on it since last 6 months. We have been training along with IBC. We have been training 40 boxers, which we have signed. They are training under very, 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 very brilliant coaching staff. And the results are here to see. Now from here, we are going to be traveling to Hyderabad. And then forthcoming fight nights are going to be coming in. So it's going to be an exciting journey, not only for us, but also for Indian boxing. And also, I'd like to tell our viewers here that when he spoke about the foreign trainer, who is the man who's training the Indians? The man who was the mentor to Evander Holyfield. The man who actually was a part of the coaching team of Muhammad Ali, isn't it? Yeah, and we should not miss out. He has two Olympic gold medals to his credit, which is a great, great, great achievement. For this kids to train under such a coach, it's a privilege for these guys. And I've been talking to everyone from Sarita to Siddharth to Som Bahadur Pundia. They are really, really very happy with the kind of training they are getting. And they are 100% sure that they're going to be improving and taking this thing forward, probably fighting for Asian titles in coming months. A healthy body rests in a healthy mind, so you need to be fit. Ashish, this is just the first step, isn't it? What is the way ahead? So, Padam, what we are going to be doing is we are going to be taking this caravan now to Hyderabad, and our Hyderabad fight is slated for 24th and 25th of February, and then we will be traveling to Chennai and so on. So you will see a whole lot of fight nights happening, because the kind of response which we have got from Manipur, we are really, really, as I said, we are very encouraged, and this is going to be going on. This is going to be a great caravan. I know it's a big fight coming up. Sarita Devi taking on her opponent has said ki main Sarita Devi ko rulane aayi hu Bharat mein. Sarita Devi ne kaha aansu main lungi nahi, main aansu dene wali hu. On that note, what is your message to this fabulous crowd of Imphal? Keep encouraging us, keep supporting us, and keep supporting your boxers, and keep cheering, because now Sarita Devi is coming in, who is the daughter of this place. So the atmosphere is going to be great. But before that big fight, there is a battle that you already won about this entire concept, and the IBC fight night is a hit. Congratulations on that, Ashish. Thanks a lot for speaking to us. IBC fight night mein sabse bada mukabla Sophia Bedo ke khilaf Sarita Devi ab se kuch hi moments ke baad. IBC फाइट नाइट का ये सबसे बड़ा मुकाबला भारत की सरिता देवी सोफिया पेडो के खिलाफ होंगी. चार राउंड्स का ये मुकाबला मर्की इंटरकॉन्टिनेंटल मुकाबला है. ये बहुत कुछ दांव पर लगा है इन दोनों मुक्केबाजों के लिए. और अगर हेड टू हेड देखा जाए तो सोफिया का प्रो बॉक्सिंग में तजुर्बा कहीं बाहरी. 19 जीत वहीं. Well, the first just might be your best. Sarita Devi ने कहा है कि देखिए मेहमान नवाजी मैंने कहा दरकिनार हो जाइए क्योंकि मैं यहाँ पर जंग लड़ने आई हूँ. दोनों के बीच जुबानी जंग काफी दिनों से चल रही है.
दर्शक यहां पर लुत्फ लेते हुए इस मुकाबले का, क्योंकि उन्हें पता है कि ये अब तक का सबसे बड़ा मुकाबला होगा। और अब हम आपको लिए चलते हैं रिंग अनाउंसर के पास। And now, ladies and gentlemen, the main event and the fifth and also the most awaited, most anticipated bout of the evening in the women's lightweight category. Please welcome with a loud cheers in the red corner from Budapest, Hungary, weighing 132 pounds or 60 kgs, height 167 centimeters and reach 177 centimeters. She has a professional boxing record of over 59 fights with 19 wins and 4 knockouts. Can we hear for Zofia Bello? Put your hands up if you're going high. I think tonight it's way too dark. Oh yeah, I'm going in. Yeah, yeah, okay, I'm with my friends. Let the party begin. Turn all the lights off. Give me that glass, little bit of ice. Pour that red in there. This must be her song. Dancing like ain't nobody else in here. Sexing as she wanna be, and she dancing next to me. I said, please excuse you, stepping on expensive shoes. Shawty is a perfect 10. It's angelic body made to sin. The way you get it is, come over here and shake it for a gentleman. 'Cause you're going in. Life is way too dark. Oh yeah, I'm going in. And now I'm with my friends. Let the party begin. Turn all the lights out. Her challenger for tonight, in the blue corner from India, the local favorite from Mayank Imphal, weighing 132 pounds or 60 kgs, height 172 centimeters and reach 170 centimeters. She was an amateur world champion in 2006, Asian Games bronze medalist in 2014, and seven-time national champion from Manipur Police. She is now making her professional debut, the Iron Lady, Sarita Lighter. The fight officials for the most awaited bout. Referee in the ring, Ajay Salvi from Pune. Judge 1, Fad Padmakar from Pune. Judge 2, Vijay Tirki from New Delhi. And Judge 3, Rahul Sharma from New Delhi. Thank you.
और ये बड़ा मुकाबला शुरू, चार राउंड्स, दो दो मिनट के, आठ मिनट में डिसाइड हो जाएगा इन दोनों के बीच। शब्दों के बाण तो पहले ही चल चुके हैं। संजय बैनर्जी मेरे साथ में, उपद शरावत कुमान लंपाक स्टेडियम में, समय दर्शकों के शोर से गूंजता हुआ आज का सबसे बड़ा बाउट। और सरिता देवी के पंचेस देखिए, लेफ्ट हुक, राइट हुक, और यहां पर थोड़ा सा डिफेंसिव अप्रोच सोफिया का। क्लिंच, क्लिंच इस मुकाबले में बहुत कम देखने मिलेगा आपको, क्योंकि दोनों ऐसे खेल रही है मानो दो मिनट में ही फैसला करना हो। बिल्कुल, शब्दों के बाण बहुत चले हैं, यहां पंचेस को चलना होगा। आपको याद होगा सोफिया ने कहा था कि मैं आपकी रोती हुई तस्वीरें गूगल पर देखना चाहती हूं, इंटरनेट पर देखना चाहती हूं, और सरिता ने कहा था यू आर फिनिश्ड, सात मिनट इंतजार कीजिए। बिल्कुल, सिर्फ हराना नहीं है मकसद, रुलाने की भी है कवायद। जब ये रिंग में होती हैं तो पार कर जाती हैं सारी हद। हो, यहां पर सरिता आई क्लिंच पर। सरिता देवी, आपको वो याद होगा एशियन गेम्स में वो सेमीफाइनल मुकाबला, काफी भावनाओं में वहीं, विवादों में फंसी, लेकिन उसके बाद वापसी का क्या ऐतिहासिक, क्या शानदार बिगुल बजाया, प्रो बॉक्सिंग की शुरुआत अपनी ही जमीन से। बिल्कुल, और यही एक बड़े खिलाड़ी की पहचान होती है, हौसलों से आपकी उड़ान होती है, कम बैक क्वालिटीज, फाइट बैक क्वालिटीज। 25 सेकंड से कम का समय शेष, दो दो मिनट के राउंड चार, पूरा स्टेडियम इस समय सरिता देवी के लिए गूंजता हुआ। पैडी, मैंने इंडिया के अंदर इस तरह का शोर, इस तरह का सपोर्ट किसी इंडिविजुअल बॉक्सर के लिए कभी नहीं देखा, क्योंकि आपने आईबीसी बॉक्सिंग फाइट नाइट पहली बार देखी है दादा। बिल्कुल, शुरुआत हुई है, क्या गजब की शुरुआत, और ये पहला राउंड यहां पर खत्म हुआ। दो दो मिनट के चार राउंड होंगे, हम मिलेंगे एक छोटे से ब्रेक के बाद। आईबीसी बॉक्सिंग फाइट नाइट में आप सबका एक बार फिर खैर मकदम। यहां पर सोफिया बेडू वर्सेस सरिता देवी, बहुत ही नजदीकी पहला राउंड हमें देखने में मिला। संजय बैनर्जी के साथ में उपदम जी शरावत। ओ, सरिता देवी का लगातार बैक टू बैक जबरदस्त पंचेस, लेफ्ट हुक, राइट हुक, बेहतरीन, पूरा स्टेडियम गूंजता हुआ। अद्भुत प्रदर्शन, अद्भुत प्रदर्शन, 59 मैचों का, 59 प्रो बॉक्सिंग मैचों का तजुर्बा है सोफिया बेद्रो के पास, लेकिन फिलहाल 20 हैं सरिता देवी। पर क्या आप मानते हैं ये फेयर है, क्योंकि क्लोडिया सामने उनके एक नहीं है खिलाड़ी, दो खिलाड़ी हैं, एक तो वो खुद सरिता देवी, दूसरी है होम क्राउड। बिल्कुल, अच्छा खासा प्रेशर होता है इस होम क्राउड के शाउट का, और सिर्फ एक मिनट बाकी है इस दूसरे राउंड में। सोफिया बेद्रो 19 वर्ष की उम्र में प्रो बॉक्सर बनी थी, और सरिता देवी आज प्रो बॉक्सिंग का डेब्यू कर रही हैं, वो भी अपने ही रिंग में, अपनी ही जमीन पर, अपनी ही धरती पर। और जिन्होंने कहा था कि वो उन्हें रुलाते हुए इंटरनेट पर पिक्चर्स देखना चाहती हैं, यहां पर सरिता देवी ने रोप्स में धकेल कर, ओ, स्ट्रेट, 1 2 3, और ये जैब, राइट टू लेफ्ट टू, ओ, क्या मुकाबला ये, बूम। प्रोटेस्ट किया है यहां पर सोफिया बेद्रो ने, जिस तरह से सरिता ने उन्हें नीचे किया, लेकिन अच्छा खासा कॉन्फिडेंस सरिता का, 59 प्रो बाउट्स का तजुर्बा सोफिया का, डेब्यू कर रही हैं सरिता देवी, लेकिन हावी है सरिता। क्या गजब का प्रदर्शन, यादगार मुकाबला। ओ,
दादा आपको और मुझे चुप हो जाना चाहिए क्योंकि सारी कमेंट्री तो क्राउड कर रही है। बिल्कुल हम चुप हो जाएंगे, लेकिन ये जो राउंड है बमुश्किल अब खत्म होने को है और अब तक तो सरिता देवी का पलड़ा भारी है। डिफेंसिव में चली गई है सोफिया पेड्रो, लगातार हावी है सरिता देवी। मिलते हैं एक ब्रेक के बाद। कुमान लंपाक स्टेडियम इस समय अपने पूरे शबाब पर क्या गजब का पाउट चलता हुआ। ओहो, यहां पर क्लौडिया वापसी करती हुई, मगर सरिता देवी जिंदगी जीने के कुछ ऐसे अंदाज रखो जो तुम्हें ना चाहे उसे नजरअंदाज रखो, मगर नजरअंदाज नहीं कर रही है। डेढ़ मिनट का वक्त बाकी है और जो स्टेटमेंट्स दिए थे सोफिया पेड्रो ने, मुझे लगता है कि सरिता देवी को वो एकदम अंदर तक जाकर के चुभे हैं। बिल्कुल, और फिलहाल रोप्स पर लगातार और बगाओ बॉडी पंचेस, लगातार क्लिंच करने की कोशिश बेडो कर रही हैं। ये बताता है कि डिफेंसिव अप्रोच बेडो का है, जब आप अपोनेंट को रोकना चाहते हैं, पंचेस से बचना चाहते हैं, तब आप क्लिंच के लिए जाते हैं। और डिफेंसिव हाई गार्ड, मगर यहां पर सरिता देवी तो बिल्कुल ऑल आउट के लिए जाती हुई। क्या बढ़िया दादा, जो उनका लेफ्ट हुक है और अपर कट है काबिल तारीफ, राइट भी बहुत अच्छा। क्या जबरदस्त शोर उठता हुआ कुमान लंपाक स्टेडियम से, और इम्फाल का स्टेडियम जहां तकरीबन 10,000 की क्षमता आज के दिन है, इस समय खचाखच भरा हुआ क्योंकि ये प्राइम मुकाबला है आईबीसी फाइट नाइट का। और इसके अलावा मिलियंस एंड मिलियंस ऑफ व्यूअर्स अक्रॉस द वर्ल्ड, क्योंकि 6 चैनल्स पर यह टेलीकास्ट जा रहा है। और क्या देख रहे हैं सब, सरिता देवी किस तरीके से लेफ्ट जैब राइट जैब इनटू द बॉडी, 30 सेकंड से कम का समय शेष तीसरे राउंड में, इसके बाद एक राउंड और, सिर्फ 2.5 मिनट का वक्त बाकी है इस पूरे मुकाबले में। और सोफिया लगातार डिफेंस में, हालांकि पॉइंट्स अगर देखे जाए तो जजेस का फैसला क्या होगा यह कहना मुश्किल, लेकिन बिल्कुल साफ दिखाई दे रहा है कि सरिता काफी भारी पड़ रही हैं, भारी पड़ चुकी हैं निश्चित तौर पर। यहां पर बेडो चाह रही हैं ये राउंड किसी तरीके से खत्म हो, थोड़ा आराम करें और वापस लौटें, मगर हम आराम नहीं करेंगे, छोटा सा ब्रेक लीजिए, वापस आइए, कहीं मत जाइए। स्वागत है आपका इस आखिरी राउंड में, यानी कि आखिरी 2 मिनट ये डिसाइड कर देंगे कि क्या सरिता देवी ने अपना ये बाउट जीता है या सोफिया पेड्रो के खाते में जीत गई है। ओह, लगातार राइट लेफ्ट इनटू द बॉडी रोज पर धकेलते हुए रुकने का नाम नहीं ले रही है, गति कम नहीं हो रही है, एक ही लक्ष्य गूंज रहा है जीत। इंटरनेट पर किसकी रोती हुई तस्वीरें दिखाई देंगी ये देखना होगा,
क्योंकि सोफिया बेड्रो ने चैलेंज किया था सरिता को और इस समय लगातार पंचेस की बौछार। मानो वो कह रही हो टू हेल विद मेहमान नवाजी, मैं जीतूंगी ये बाजी। तकरीबन जीत के नजदीक पहुंचते हुए अगर कोई बड़ा परिवर्तन कोई चमत्कार न करें सोफिया बेड्रो, और निश्चित तौर पर मुझे लगता है बेड्रो ने कहीं ना कहीं कम आंका, मगर सरिता देवी उनकी खातिरदारी में कोई कमी नहीं छोड़ रही है। और अब 60 सेकंड से कम का समय शेष, ओ लगातार बहुत ही बढ़िया बैक टू बैक पंचेस। आईबीसी फाइट नाइट ने यह साबित कर दिया है कि हिंदुस्तान में प्रो बॉक्सिंग का अच्छा खासा भविष्य है। ओ मगर मुझे इस मुकाबले में बेड्रो का भविष्य नजर नहीं आ रहा है, इतिहास बन रही है यहां पर। ओ कोई मर्सी सरिता देवी नहीं दिखा रही, और क्यों दिखाएं, उनके ओपोनेंट ने कहा था मैं आपको रुलाने आई हूं, वो कह रही है आंसू मैं आपके बिखेरूंगी इंटरनेट पर। राजकुमार सांगवान, धर्मेंद्र यादव, ये प्रो बॉक्सिंग के वो चेहरे थे, बाद में विजेंदर, और अब एक नई शुरुआत जबकि आईबीसी फाइट नाइट यहां इम्फाल में चलती हुई एक तरफा साबित हो रहा है ये चौथा राउंड। छलक रही है यहां पर जीत की उम्मीद भरपूर तरीके से। आईबीसी बॉक्सिंग फाइट नाइट का यह आखिरी मुकाबला, यह आखिरी 10 सेकंड पूरी पूरी तरीके से भारत की सरिता देवी ने अपने ओपोनेंट बेड्रो को सिर्फ जमीन पर एक बार गिराया भी था और उसके बाद ओ यह मुकाबला संपूर्ण। सलाम सविता देवी, क्या अद्भुत प्रदर्शन, क्या हैरत अंगेज खेल आपने दिखाया है। प्रो बॉक्सिंग का डेब्यू और शिकस्त दी सोफिया को जिनका अच्छा खासा तजुर्बा था। यहां मौजूद तमाम दर्शकों का मन मोह लिया सरिता देवी के इस बाउट ने, यादगार बाउट। और अब मस्ती का समय, नाचने गाने और झूमने का समय, क्योंकि यह बाउट सरिता देवी ने जीती है। शब्दों के प्रहार काफी हुए लेकिन पंचों के प्रहार में सोफिया ऐसा लगता है कि पराजित हो गई है, लेकिन हमें जजेस के फैसले का इंतजार करना होगा। क्या जज कोई चौंकाने वाला फैसला देंगे या सरिता को इस मुकाबले में विजयी घोषित करेंगे। चलिए चलते हैं सेरेमनी के लिए। लेडीज एंड जेंटलमैन, वी हैव अ डिसीजन फॉर द मोस्ट अवेटेड बाउट Number 5 in a women's lightweight category. Judge number 1 for the Padmakar, 34 red corner against 40 to blue corner. Judge number 2 Vijay Tirki, 34 against 40. Judge number 3 Rahul Sharma, 33 to red corner against 40 to blue corner, and the undisputable winner by unanimous decision in the blue corner, Sarita Raito.
क्या बेहतरीन मुकाबला और आईबीसी फाइट नाइट आज पांचों मैचेस जबरदस्त प्रदर्शन और खास तौर से सरिता देवी की तारीफ करनी होगी। एल सरिता देवी ने इस आखिरी मुकाबले में सबको मंत्रमुग्ध कर दिया। पदमजीत के पास चलते हैं जो कि सरिता देवी के साथ मौजूद हैं। लेडीज एंड जेंटलमैन सरिता देवी, सरिता कितनी बड़ी जीत है आपके लिए? सबसे पहले तो मैं आईबीसी एंड स्पोर्टिंग सॉल्यूशन और माय डिपार्टमेंट पुलिस डिपार्टमेंट लाइक आई लाइक टू से थैंक यू सो मच एंड सभी आज मैं यहाँ पे इसलिए खड़ा हूँ क्योंकि सभी पूरा मणिपुर ने मुझे साथ दिया। 2014 मेरे लिए सबसे बड़ा दुख का टाइम था तो उस टाइम में पूरा मणिपुर मेरा साथ दिया, सब ने मेरे लिए पैसे कलेक्शन किया और जो एक साल का बेल के लिए फीस सब ने मिलके मेरे लिए जो सपोर्ट किया उसकी वजह से आज मैं यहाँ पे खड़ा हूँ। सभी मणिपुर को मैं थैंक यू सो मच, आप लोग की वजह से मैं यहाँ पे खड़ा हूँ। सरिता एक मिनट, इम्फाल सुनिए, आपकी अपोनेंट ने कहा था कि वो आपको इंटरनेट पर रोते हुए देखना चाहती हैं, मगर आपने तो उनको आंसुओं के समुद्र में डुबो दिया। थैंक यू सो मच, ये खुशी के आंसू इम्फाल आपकी अपनी लाडली सरिता देवी के लिए। मैं अपना लैंग्वेज में कुछ बोलना चाहती हूँ सभी मणिपुरी लोगों को जो मुझे सपोर्ट करने यहाँ आया है सबको। ये जो पहला प्रोफेशनल फाउट मैं सभी मणिपुर को डेडिकेट करना चाहती हूँ। अभी ब्लॉकेट बंद से बहुत प्रॉब्लम चल रहा है, फिर भी मेरे लिए यहाँ पे सब आके मेरे सपोर्ट किया, थैंक यू सो मच सबको। मेरा यही जो प्रोफेशनल जो मेरा पहला बाउड है ये सभी मणिपुर को मैं डेडिकेट करना चाहती हूँ, थैंक यू सो मच। अब मैं यहाँ पर चाहूंगा इम्फाल सरिता देवी को मैं कहूंगा 3 cheers for सरिता देवी, आप कहेंगे हिप हिप हुर्रे, ठीक है? मैं हिप हिप बोलूंगा, आप सब बोलेंगे हुर्रे। 3 cheers for सरिता देवी, हिप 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 हिप। सरिता देवी, इंडिया इज प्राउड ऑफ यू, हम सबको आप पर गर्व है, आप भारत की शेरनी है। थैंक यू सो मच, थैंक यू सो मच। ये आपका बच्चा है, ये वो मोमेंट्स हैं जो जिन मोमेंट्स को सरिता देवी ने सैक्रिफाइस किया है। बच्चे को बॉक्सिंग के लिए कई दफा इग्नोर भी करना पड़ा है। दैट इज हाउ चैंपियंस आर मेड। इम्फाल गिव इट अप फॉर सरिता देवी। शादी के बाद मेरा हस्बैंड के सपोर्ट के बिना शादी के बाद कोई काम नहीं कर सकते। मेरा हस्बैंड हमेशा मेरे लिए खड़ा हुआ है, हमेशा मेरे लिए सपोर्ट किया, इसके लिए भी मैं मेरा हस्बैंड को दिल से धन्यवाद बोलना चाहती हूँ। पूरा फैमिली को मैं धन्यवाद बोलना चाहती हूँ, जो भी जितने भी माँ है अब तो शादी के बाद कुछ काम करना चाहते तो हेल्प सपोर्ट नहीं मिलता है, लेकिन मैं बहुत लकी हूँ हमेशा मेरा हस्बैंड मेरे साथ खड़ा हुआ, उसकी वजह से भी मैं आज बॉक्सिंग कर पा रही हूँ। थैंक यू सो मच। Over to Sanjay Banerji, well done champion, this is what champions are made of. क्या गजब का मुकाबला, यादगार मुकाबला भारत की सरिता देवी ने क्या खूबसूरत तरीके से जीता। और अब एक नजर दौड़ा लेते हैं उनके मुकाबले के हाइलाइट्स पर।
ये देखिए मुकाबला बिल्कुल शुरू से ही सरिता देवी ने आक्रामकता का प्रदर्शन किया, डिफेंसिव अप्रोच ज्यादा नहीं, फुटवर्क का अच्छा इस्तेमाल। और लगातार सोफिया पर प्रेशर बना करके रखा और यही वजह है कि यूनानिमस डिसीशन से भारत की एल सरिता देवी ने इस मुकाबले को जीता। आईबीसी फाइट नाइट के लिए एक बेहतरीन यादगार रात और क्या गजब का प्रदर्शन, जितनी तारीफ की जाए उतना कम, और इस मुकाबले ने सबका दिल जीत लिया है। भव्य स्टेडियम खोमान लंपाक, और ये रहा आज के मुकाबले का रिजल्ट। सबसे पहले युगांडा के मुबारक ने जबलपुर मध्य प्रदेश के विपिन को एकदम इकलौता तरीके से पराजित किया, एक तरफा पराजित किया। मनोप ने पुन को शिकस्त दी, क्लाउडिया पिंकी जांगड़ा से हार गई। पिंकी जांगड़ा डेब्यू कर रही थी यहां अपने प्रो करियर की, और प्रो करियर के डेब्यू में ही उन्होंने क्लाउडिया को बढ़िया मुकाबले में पराजित किया। सिद्धार्थ वर्मा अपने खिताब की रक्षा के लिए लड़ रहे थे और किस्मत उनके साथ थी, क्योंकि दो राउंड के बाद जगन्नाथ को जबरदस्त क्रैम्प हुए और उन क्रैम्प के बाद जगन्नाथ उनसे उबर नहीं पाए, उठ नहीं पाए, और इसका नुकसान उन्हें हुआ। और आखिरी मुकाबला जिसने सबका दिल जीत लिया है वो है भारत की एल सरिता देवी ने सोफिया को पराजित किया। सरिता इस समय दर्शकों के हुजूम में घिरी हुई है, लोकल स्टार हैं, लेकिन अब वो लोकल नहीं रही, पहले भी लोकल नहीं थी, हिंदुस्तान और समूची दुनिया ने उन्हें देखा है। और आज सचमुच अद्भुत प्रदर्शन सरिता देवी का। और अब हम चलते हैं पद्मजीत सहरावत के पास इंटरव्यू के लिए। Well, we have with us the editor-in-chief, Impact TV, Mr. Rupa Chandra. Sir, your channel was carrying this live, isn't it? Yes. What does this mean to you? Actually, we are very proud to have brought the first pro boxing to the northeastern region. For that matter, the entire eastern region. And we are hoping that we'll be able to give an impetus to the aspiring boxers from this experience. And Impact TV, we are proud to be playing that role. Will this night soar all the TRPs for you tonight? Surely, of course, that's one of the reasons. But the primary reason is to boost all those children who want to fight and become international players like Sarita. That is the primary motive for us to tie up with Sporties and IBC for this great night. Thank you very much. No, absolutely. You know what? When this idea was brought to you, how many seconds did you take to decide and say yes immediately, or did you take some time? Well, we just had about a week and some plus days to organize this entire thing. Had you given us a month or even a little more, we could have filled the stadium to the brim, you know. But unfortunately, we got a very little, so that means that we took very little time. You said the stadium was not empty. I could not see an empty seat there. Okay, I think it was jam-packed. I could see 5,000 people waiting outside. But I think, you know what? I still want more. Dil mange more. Yes, I wanted more. And next time, I'm sure all Imphal will turn out. Absolutely. I think the entire Manipur is going to turn out if IBC comes back to Imphal. Yes. What will be your final message to all those coming in from Imphal? Well, congratulations. You have been witness to the history. This is the first time that pro boxing is taking place in the entire region. And you, those who are here in the stadium, you have just witnessed history. And please support us. Please support pro boxing. And we will make more champions out of Manipuri boxers. Well done. Thank you very much. Ladies and gentlemen, as Mr. Rupa Chandra said, that is just the first step we have taken. IBC Boxing Fight Night will come back very soon onto your television screens. For the time being, this is Padamjit Sherawat saying, keep boxing, keep booming. This is the IBC Boxing Night. Boom. Good night.